نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله وقال الله تبارك وتعالى إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله صدق الله مولانا العظيم معزز مشائخ عظام علماء کرام خطباء زعماء اور قائدین و نمائندگان غلامان رسول اور معزز خواتین و حضرات اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم نیو جرسی کے اس بہت بڑے کنونشن سینٹر میں میلاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے محبت بھرے عنوان کے تحت جمع ہے. الحمدللہ تعالی اس گفتگو تشکر کے بعد آج کے موضوع کا ذکر کر دوں کہ آج میں نے ارادہ جو کیا کس موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں اس میلاد مصطفیٰ کانفرنس میں, تو آج کا موضوع ہے محبت. بس آج ہم صرف محبت پر گفتگو کریں گے, اس لیے کہ جو دعوی ایمان محبت سے خالی ہے وہ سرے سے ایمان ہی نہیں ہے, اور جس عقیدہ کا خمیر محبت سے تیار نہیں ہوا وہ عقیدہ اسلام کا عقیدہ نہیں ہے. سو آج میں محبت کا معنی اور مفہوم اور اس کی مختلف جہتیں ڈائمینشنز بیان کرنا چاہتا ہوں. محبت کا لفظ کثرت سے آپ سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں, اس کا معنی کیا ہے؟ اور بالعموم اس مادی دور میں چونکہ آپ لوگوں کی محنت علم پر کم ہو گئی ہے, جن کا عقیدہ صحیح ہے اور 1400 سال کی اسلامی تاریخ کے تسلسل میں ہے, صحیح سمت میں ہے, ان کی محنت علم میں کم ہو گئی, قرآن و سنت سے تعلق علم کا ٹوٹ گیا, اور جن کا عقیدہ آپ کی طرح درست سمت پر نہیں ان کی محنت آپ سے کئی گنا زیادہ ہو گئی علم پر, لہذا وہ کامیاب ہو گئے پڑھے لکھے لوگوں کو اور نوجوان نسل کو اعتقادی اعتبار سے بہکانے میں, اور یہ تاثر دے دیا گیا کہ یہ محبت کی بات کرنے والے
بس اپنے ذوق کی تسکین کے لیے کرتے ہیں، اس کی کوئی اصل اور بنیاد قرآن و سنت میں نہیں ہے۔ جب آپ میلاد مناتے ہیں تو یہ محبت رسول کے مظاہر میں سے ایک عمل ہے۔ جب آپ صلاۃ و سلام کرتے ہیں یہ محبت رسول کے مظاہر میں سے ہے، اور انہیں اس یہ کہہ کے رد کر دیا جاتا ہے کہ ان کی کوئی اصل نہیں، اور اتنا محبت کا نام لینا گویا شخصیت پرستی ہے۔ اب آج کی نشست سے انشاءاللہ تعالی یہ گرد و غبار دھل جائے گی، اور چہرہ قرآن و سنت کے علم کے ساتھ عقیدے کا صاف ستھرا اور اجلا ہو جائے گا۔ محبت لغت کے اعتبار سے ڈکشنری میننگز میں اس کے کئی معنی ہیں۔ پہلا معنی اس کا ہے، محبت کا لفظ استعمال ہوتا ہے دوستی میں، کسی کے ساتھ دوستی میں صفائے قلب کے لیے۔ اگر دل صاف ہو جائے اور اس میں کوئی میل کچیل نہ رہے، اور اتنا صاف اور چمکدار ہو جائے جیسے دانتوں کی سفیدی اور چمک دمک ہوتی ہے، تو اس کو عربی زبان میں حب کہتے ہیں، خالصیت اور صفائی۔ تو پہلا معنی لغت کے اعتبار سے محبت کا یہ ہے کہ جس شخص کو محبت کی دولت نصیب ہو جائے، اس کے لیے لازم ہے کہ اس کے دل کو صفائی میسر آ جائے، اس کے دل میں میل کچیل نہ رہے، کدورت نہ رہے، اور کسی قسم کی سیاہی نہ رہے۔ محبت دل کو صفائی اور روشنی اور نور عطا کر دیتی۔ پھر محبت کا ایک دوسرا معنی ہے، یہ لفظ جو حب سے نکلا ہے اس کا دوسرا معنی ہے کسی کو مضبوطی سے باندھ دینا، ایسا باندھنا کہ پھر وہ چھوٹے نہیں۔ لزوم، ثبات اور استقامت، اس لحاظ سے محبت کا معنی یہ ہوا کہ اگر کسی کو کسی سے محبت ہو جائے تو پھر وہ اپنے محبوب سے چمٹ جاتا ہے، بند جاتا ہے، اور ساری دنیا اسے چھڑانے ہٹانے کی کوشش بھی کرتے رہے تو نہ وہ چھوٹتا ہے نہ ہٹتا ہے، جڑ جاتا ہے۔ اور اس کے جڑنے میں مضبوطی آ جاتی ہے، استقامت آ جاتی ہے، اس کا تعلق اسٹرانگ ہو جاتا ہے، ان بریکیبل ہو جاتا ہے۔ اگر کسی سے تعلق ان بریکیبل ہو جائے تو اس تعلق کو محبت کہتے ہیں۔ پھر تیسرا معنی محبت کا عربی زبان میں، یہ لفظ محبت حب سے نکلا ہے، اب تک حب تھا، اب حب، ہا کے نیچے زیر، حب ایئر رنگ کو کہتے ہیں، یہ جو عورتیں کانوں کی بالیاں پہنتی ہیں ایئر رنگز، اس کو عربی زبان میں حب کہتے ہیں۔ تو حب کی وجہ سے محبت کے دو معنی ہیں کہ ایئر رنگ جب آپ فکس کر دیتے ہیں کان میں پیچ کے ساتھ، تو ایک تو وہ کانوں سے جڑ جاتا ہے، اگر کوئی اس کو کھینچنا چاہے تو کان چر جاتا ہے مگر رنگ جدا نہیں ہوتا، جڑ جاتا ہے۔ اور دوسرا معنی اس کا یہ ہے حب کا، رنگ کا، کہ وہ کانوں کو وقتاً فوقتاً تکلیف بھی دیتا رہتا ہے، قلق، اضطراب ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ تو محبت کا معنی یہ ہوا کہ جو ایئر رنگ کی طرح محبوب سے چپک جائے، جڑ جائے، اور محبوب سے ہٹے نہیں، محبوب کو چھوڑے نہیں۔ اور جو قلق اور اضطراب ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے جب تک محب، محبت کرنے والا محبوب سے مل نہ لے، اس وقت تک اسے چین نہیں آتا، اسے سکون نہیں آتا،
مضطرب رہتا ہے، وہ جو قلق اور اضطراب ہے یہ محبت کا خاصہ ہے. اور جس دل میں محبت ہو اور اضطراب اور بے چینی نہ ہو، سمجھے وہ محبت نہیں. تو ایک سمت محبت سکون عطا کرتی ہے، محبوب سے تعلق میں سکون ملتا ہے. دوسری سمت جب جدائی ہوتی ہے تو اضطراب نصیب ہوتا ہے. تو محبت سکون اور اضطراب کے درمیان ملی جلی کیفیت پیدا کرتی ہے. پھر اس کا ایک اور معنی ہے، اور وہ معنی بھی حب سے ہے، محبت حب سے اور حب سے، حب سے. اور اس کا معنی ہے حب اور حبہ، کسی چیز کا جو سیڈ ہوتا ہے، سیڈ بیج جس سے پودے نکلتے ہیں، درخت پیدا ہوتے ہیں، تو اس کو حبہ کہتے ہیں. تو گویا محبت سیڈ ہے، بیج ہے. کس کا؟ ایمان کے درخت کا. جو درخت محبت کے بیج سے ابھرا ہو اس درخت کو شجر ایمان کہیں گے. اور جس درخت کا بیج محبت نہیں ہے، وہ درخت جو چاہے ہوتا پھرے وہ ایمان نہیں کہلاتا. تو محبت بیج اصل ہے ہر شے کی. جو عقیدہ محبت پر قائم نہیں، جو عمل محبت پر قائم نہیں، جو تعلق محبت پر قائم نہیں، وہ ایمان کا تعلق نہیں ہے. پھر اس کا ایک اور معنی ہے، میں انہی پر اکتفا کروں گا. ویسے محبت کے 70 معنی ہیں محبت کے. اب میں وہ نہیں شروع کرنا چاہتا کہ ڈکشنری کھول دوں پوری لغت کی کتاب، ایسے 2-4 معنی بتانا چاہتا تھا بطور نمونہ. تو محبت کا ایک اور معنی ہے، وہ حب سے نکلا ہے لفظ محبت. پانی سے بھرے ہوئے جگ کو حب کہتے ہیں. اگر پانی سے جگ بھر دیں، یا بوتل کو پانی سے بھر دیں، تو اسے حب کہتے ہیں. اب کیوں کہتے ہیں؟ وجہ یہ ہے کہ جب جگ پانی سے بھر جاتا ہے تو اب ایک قطرہ بھی اور آنے کی اجازت نہیں دیتا. جگ اپنے اندر بھرا ہے، اب کوئی ایک قطرہ بھی نہیں ڈال سکتے، آئے گا تو گر جائے گا. تو محبت کا مطلب یہ ہے کہ جس دل کا جگ محبت سے بھر جائے، وہ محبوب کے سوا غیر کا دھیان بھی داخل نہیں ہونے دیتا. غیر کی محبت تو دور کی بات ہے، غیر کا دھیان بھی داخل نہیں ہوتا. جب محبت کا یہ معنی آپ سمجھ گئے، تو مومن کے پاس جو محبت ہے وہ یہ اللہ کی ہے، یہ اللہ کے رسول کی ہے. تو مومن وہ ہے جس کے دل کا برتن اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے یوں بھر جائے کہ اس بھرے ہوئے، محبت سے بھرے ہوئے دل کے برتن میں نہ غیر کی محبت داخل ہو نہ غیر کا دھیان داخل ہو، اور وہ اتنا اللہ رسول سے جڑ جائے کہ کٹ تو جائے، مر تو جائے، مگر نہ خدا سے جدا ہو نہ مصطفیٰ سے جدا ہو. جس کی وفاداری اتنی مضبوط ہو جائے، اور صبح و شام پھر اس تعلق کو محبت کہتے ہیں، اور پھر وہ جڑ بھی جائے اور ہر وقت خدا سے لکا کے لیے مسترب رہے اور حضور کے دیدار کے لیے مسترب رہے، جب تک حضور سے مل نہیں لیتا، جب تک خدا کا حسن کا چہرہ تک نہیں لیتا، اس وقت تک محبت اس کو چین کی نیند بھی نہیں آنے دیتی. یہ محبت کے مختلف معانی ہیں، چند ایک جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے ایسے نمونے کے طور پہ تاکہ کنسیپٹ آپ کو کلیئر ہو جائے. اب محبت کے، جب محبت اللہ اور اس کے رسول کی محبت جس دل کو نصیب ہو جاتی ہے، تو اس کی مختلف ڈائمینشنز ہیں. پہلی ڈائمینشن ہے اللہ کی محبت بندے کے ساتھ. یاد رکھ لیں ایک بڑا اہم نقطہ، اور اس سے بھی عقیدے کا ایک نقطہ سمجھ میں آ جائے گا، کہ محبت، آپ سنتے ہیں اللہ کی محبت سنتے ہیں نا، یاد رکھ لیں اللہ کی محبت بندے سے شروع نہیں ہوتی. محبت کی بگننگ بندے سے نہیں ہوتی، محبت کی بگننگ اللہ سے ہوتی ہے. محبت کرنا
اصلاً اللہ کی سنت ہے, اور بندہ اللہ کی سنت پر عمل کرتے ہوئے رسپانس میں اللہ سے محبت کرتا ہے. تو اللہ تعالیٰ پہلے محب بنتا ہے اور پھر محبوب ہوتا ہے. اللہ رب العزت کو دونوں شانیں حاصل ہیں, وہ لور بھی ہے اور بیلوڈ بھی ہے. اللہ تعالیٰ لور بھی ہے اور بیلوڈ بھی ہے, وہ محب بھی ہے اور محبوب بھی ہے. مگر شرط یہ ہے کہ محبت شروع اللہ کی طرف سے ہوتی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جن لوگوں کو آپ عاشقان الہی دیکھتے ہیں, اولیاء صلحاء, جن کے دل اللہ کی محبت اور عشق سے بھرا ہوا دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ کا محب ہے, اللہ سے محبت کرنے والا ہے, اللہ کے رسول سے محبت کرنے والا ہے, جن کو آپ ایسا دیکھتے ہیں, تو یاد رکھ لیں کہ اللہ سے محبت اس نے شروع نہیں کی ہوتی. یہ محبت کا دھندا ادھر سے شروع ہوتا ہے, اللہ شروع کرتا ہے. اور اللہ کی محبت جس سے اللہ کو ہو جائے, وہ اللہ کی محبت کے ریسپانس میں پھر اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہے. اس لیے قرآن مجید میں ایک آیت کریمہ ہے, مگر اس نقطے پر دھیان نہیں گیا لوگوں کا جو میں نے ابھی بات کی کہ محبت شروع اللہ سے ہوتی ہے. قرآن مجید نے کہا, سوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو لائے گا جن سے خود اللہ محبت کرتا ہوگا, اللہ محبت کرتا ہوگا. ویحبونہ, اور پھر وہ بندے بھی اللہ سے محبت کرتے ہوں گے. تو آپ نے دیکھا کہ خود رب کائنات نے محبت کے پروسیس کو اپنی ذات سے شروع کیا ہے کہ میں ان بندوں سے محبت کرتا ہوں گا. تو جب تک اللہ کسی بندے سے محبت نہ کرے, تب تک بندہ اللہ سے محبت کر ہی نہیں سکتا. اور اللہ کی محبت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ اپنی محبت کے لیے بعض دلوں کو چن لیتا ہے. جس دل کو چن لیتا ہے, اس سے وہ محبت کرتا ہے, وہ دل اللہ سے محبت کرتا ہے. اور جب اللہ کی محبت کسی بندے سے ہو جاتی ہے, تو حدیث پاک میں آتا ہے, ان اللہ اذا احب عبدا, حدیث صحیح ہے, دعا جبریل فیقول له انی احب فلانا فاحبہ, تو اللہ تعالیٰ جبرائیل امین کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں, جبرائیل آ میری بات سن, مجھے فلاں شخص سے محبت ہو گئی ہے. اللہ کہتا ہے, انی احب فلانا, وہ فلاں شخص جو فلاں ملک کے فلاں شہر کے فلاں محلے فلاں گلی میں رہتا ہے, وہ ہاؤس نمبر فلاں ہے اس کا, فلاں سٹریٹ میں رہتا ہے, ہاں باری تعالیٰ کیا میٹر ہے اس کا. فرماتا انی احب فلانا, اللہ فرماتا ہے جبرائیل مجھے اس سے محبت ہو گئی, اللہ کو محبت ہو جاتی ہے. تو جب اللہ کو محبت ہو جاتی ہے, تو نادان لوگوں, جن حضور کے امتیوں کو خدا اور مصطفیٰ سے محبت ہے, انہیں تانا کیوں دیتے ہو؟ یہ تو خدا کی سنت پر عمل کرتے ہیں. محبت تو شروع اللہ سے ہوتی ہے, وہ چنتا ہے, مجھے فلاں بندے سے محبت ہو گئی. تو جبرائیل امین پوچھتے ہیں باری تعالیٰ, تو میرے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ فرماتا ہے, فاحبہ, حکم کیا پوچھتے ہو؟ جب مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے, تم بھی اس سے محبت کرو. تو جبرائیل محبت کرتے ہیں, پھر پوچھتے ہیں فردر کیا حکم ہے؟ حکم ہوتا ہے, جاؤ آسمانوں میں آواز دے دو, میں اپنی محبت کو چھپایا نہیں کرتا. بندے چھپاتے ہیں, رب ظاہر کرتا ہے. آسمانوں میں آواز دے دو کہ خدا کو فلاں بندے سے محبت ہو گئی ہے, تو اے آسمانی کائنات کے فرشتوں, تم سب اس بندے سے محبت کرو, کیونکہ وہ خدا کا محبوب ہے. ثم ینادی فی السماء, تو آسمان میں اس کی محبت کی ندا ہو جاتی ہے بلند, فرشتے محبت کرنے لگتے ہیں. اور جب فرشتے محبت کرنے لگتے ہیں, تو پوچھتے ہیں باری تعالیٰ, فردر کیا حکم ہے؟ حکم ہوتا ہے, ثم یودع لہ القبول فی الارض, اب صرف آسمانوں پر ہی محبت نہ کرتے رہو, بندہ تو میرا زمین پہ رہتا ہے, اب سارے فرشتے اترو اور جن بندوں کے دلوں کو پاک دیکھو,
मोहब्बत के लायक देखो, उनके दिलों में मेरे बंदे की मोहब्बत डालते चले जाओ। तो वो मोहब्बत जो अल्लाह से शुरू हुई थी, जो जिब्राइल से शुरू हुई, जो मलाइका से शुरू हुई, आसमानी कायनात में भर गई, फिर उस मोहब्बत को ज़मीन पर उतार दिया जाता है और फिर दिल चुने जाते हैं कि कौन से दिल हैं जो अल्लाह की मोहब्बत से भरे जाएं। गंदा बर्तन आप दूध के लिए नहीं चुनते, गंदा बर्तन होना तो दूध के लिए, पानी के लिए भी नहीं चुनते, धोते हैं, उजला करते हैं, साफ़ सुथरा करते हैं, तब दूध पानी मशरूब जूस डालते हैं। अरे आप दूध और पानी नहीं डालते गंदे बर्तन में, रब अपनी मोहब्बत गंदे दिलों में कैसे डालेगा। लोगों खुश नसीब हो तुम जिनके दिल मोहब्बत से भर गए, इसलिए भर गए कि उनके दिलों को खुदा के फरिश्तों ने साफ देखा और उनके दिल मोहब्बत के लिए चुन लिए गए। सो वो खुदा से भी मोहब्बत करने लगे, मुस्तफा से भी मोहब्बत करने लगे। और जो लोग मोहब्बत के नाम से चिढ़ते हैं वो खुद से नहीं चिढ़ते, उनके दिलों को मोहब्बत के लिए चुना नहीं गया क्योंकि उनके दिल गंदे हैं। और जिनके दिल मोहब्बत के लायक नहीं वो मोहब्बत पर तनकीद करते रहते हैं क्योंकि उन्हें मोहब्बत नसीब नहीं हुई। सो ए अहले सुन्नत के लोगों, देखो आप अमेरिका में रह रहे हैं, इस बात से परेशानी न करो, इंशाल्लाह वक्त अब बदलने वाला, बदल जाएगा। ये परेशान न हो कि कसरत के साथ लोग दूसरी तरफ हो गए, दूसरी तरफ ना आपने किए ना मैंने किए, वो रब ने किए। जिनके दिल साफ न थे उन्हें उसने अपनी और अपने महबूब की मोहब्बत के लिए चुना नहीं। और फिर ये भी बताऊं कि गंदे बर्तन बेशुमार होते हैं, धुले हुए थोड़े होते हैं, अच्छे बर्तनों को चुना जाता है। तुम्हारे दिल वो बर्तन हैं जिन्हें खुदा और मुस्तफा की मोहब्बत के लिए चुन लिया गया है। और अगर तुम उस मोहब्बत के लिए मेहनत करोगे तो रब इसकी तादाद बढ़ाना भी शुरू कर देगा इंशाअल्लाह। तो यह है पहला माना कि मोहब्बत इस तरह शुरू होती है। फिर जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, मोहब्बत का एक माना शरीयत की इस्तिलाह में उलमा और औलिया ने जो बयान किया, मोहब्बत का एक माना वो मुआफ़क़त है। क्या मोहब्बत कहते हैं मुआफ़क़त को? हज़रत बिशर अल हाफ़ी से पूछा गया, हज़रत ज़िन्नून मिस्री से पूछा गया, मल मुहब्बा, मोहब्बत क्या है? उन्होंने कहा अल मुहब्बत अल मुआफ़क़ा, मोहब्बत मुआफ़क़त का नाम है। अब मुआफ़क़त क्या है? कि जिस महबूब से मोहब्बत हो जाए तो मुहिब मुहिब ही नहीं बनता जब तक वो महबूब की हर ख्वाहिश हर अमर को अपना ना ले। तो उसका दिल महबूब के हुक्म के मुताबिक मुआफ़िक हो जाता है और मुहिब का महबूब के साथ मुआफ़िक हो जाता है उसका ताल्लुक। जब मुआफ़क़त हो जाती है, इमाम दैलमी ने, क्या इमाम दैलमी ने अपनी किताब मोहब्बत पर इमाम दैलमी ने कहा, फरमाते हैं कि औलिया और सूफिया में एक शख्स बयान करते हैं, मैं हरम काबा में गया तो वहाँ रस्ते में मैंने एक ऊँट देखा, ऊँट, वो ऊँट सुबह से शाम तक दाएं तरफ गर्दन मोड़ के खड़ा रहता था। उस ऊँट को सोटी मारो, डंडे मारो, रस्सी मारो, वो उसकी गर्दन दाएं तरफ मुड़ी रहती थी, वो ऊँट बाएं तरफ या सीधा देखता ही नहीं था। तो मैंने पूछा इसे क्या हो गया? उसने कहा इसके साथ एक ऊँटनी थी, इसको उससे मोहब्बत थी, वो इधर चली गई है। कई महीने गुजर गए, चूँकि दाएं तरफ गई है, उस दिन से आज तक इसने अपना सर उस सम से हटाया ही नहीं, दाएं तरफ रात दिन तकता रहता है कि शायद वो आ जाए। अरे ऊँट ऊँटनी से मोहब्बत की बिना पर मुआफ़क़त रखता है, जिस सिमत वो चली गई उस सिमत से सर नहीं हटाता। तो अगर बंदों को खुदा और मुस्तफ़ा से मोहब्बत हो जाए तो इनकी मुआफ़क़त का हाल क्या होगा? जिस तरफ खुदा और रसूल रुख कराना चाहेंगे
मोहब्बत करने वाला उस सिमत रुख करेगा और दाएं तरफ मुड़ के भी नहीं देखेगा, हलाल पर चरेगा, हराम की सिमत नहीं जाएगा। जिस अमल पे खुदा रसूल खुश होंगे वो करेगा, जिधर नाराज होंगे उधर मुड़ के भी नहीं देखेगा। तो मोहब्बत ऐसी मुआफ़कत पैदा करती है। अब यहां पर अजीम कुतुब में इमाम दैलमी ने एक रिवायत की, फरमाते हैं कि एक रोज़ हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, मुआफ़कत की बात बता रहा हूँ, अपने चचा के पास हज़रत अबू तालिब, वो बीमार थे। आपके चचा हज़रत अबू तालिब बीमार थे, आका अलैहिस्सलाम जब आए, छोटी उम्र थी, नौजवानी का ज़माना था, तो चचा ने कहा बेटे मैं बहुत बीमार हूँ, यबनाखी ए मेरे बेटे भतीजे, उदउली रब्बक अल्लज़ी तअबुदुहु यश्फियनी, ए मेरे बेटे अपने उस रब के पास दुआ कर, अपने उस रब के हुजूर दुआ कर जिसकी तुम इबादत करते हो कि वो मुझे शिफा दे दे। ये लफ्ज़ बोले तो आका अलैहिस्सलाम ने दुआ की, फदा लहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुआ कर दी। उसी वक्त उसी लम्हे दुआ ख़त्म की, वो शिफा याब हो गए। जब शिफा याब हो गए तो हज़रत अबू तालिब कहने लगे आका अलैहिस्सलाम से, कहा कि यबनाखी अरा रब्बका अल्लज़ी ताबुदुहु युतीउका, कहा कि मेरे बेटे भतीजे मैंने देखा है कि जिस रब की तुम इबादत करते हो वो तुम्हारी बात बहुत मानता है और तुम्हारे साथ इतनी मुआफ़कत रखता है, और लफ्ज़ अरबी का युतीओ का यानी तुम्हारी इताअत करता है, जो कहते हो वो मानता है, जो कहते हो वो मानता है, क्या वजह है? तो आका अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, या अम व अंता लौ अतअतहु लअतअक, अगर तुम ऐसे हो जाओ कि जो वो कहे तुम मानने लगो तो फिर वो ऐसा हो जाएगा कि जो तुम कहो वो मानने लग जाएगा। यानी अगर तुम अल्लाह के साथ मोहब्बत में ऐसी मुआफ़कत पैदा कर लो, मुआफ़कत कि जो वो कहे तुम मानने लग जाओ, तो फिर वो तुम्हारे साथ ऐसी मुआफ़कत पैदा कर लेगा कि जो तुम कहोगे वो मानने लग जाएगा, तुम्हारा कहना ही उसी की रजा और तकदीर बन जाएगा। अब यही कौल हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा से किसी और मौका पर मरवी है। आपने फरमाया और आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अर्ज किया, हजरत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह इन्नी अरा रब्बक युसारिउ फी हवाका, या रसूलल्लाह मैंने हमेशा देखा है कि कोई एक छोटी सी भी आपकी ख्वाहिश हो तो आपका रब उसे पूरी करने में बड़ी जल्दी करता है, आपकी ख्वाहिश जुबान पर नहीं आती कि रब पूरी कर देता है, जल्दी करता है, क्या वजह है? तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर तुम रब के साथ उसकी मुआफ़कत में जल्दी कर दो तो वो तुम्हारे लब पर बात आने से पहले पूरी कर देता है। तो ये मुआफ़कत दो तरफा होती है, तुम उसके मुआफिक हो जाओ तो वो तुम्हारे मुआफिक हो जाता है। इसलिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया एक दिन, दाऊद अलैहिस्सलाम ने बारी ताला, कुन ले इब्नी कमा कुन तली, अर्ज किया बारी ताला मेरी इल्तिजा है और इल्तिजा ये है मेरे बेटे के साथ, दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा बारी ताला मेरे बेटे के साथ तू उसी तरह हो जा जैसे तू मेरे साथ है, जैसे तेरी शफकत, तेरी मोहब्बत, तेरी मुआफ़कत, तेरा करम, तेरी इनायत, जैसे मेरे साथ तू है इसी तरह मेरी ख्वाहिश है मेरे बेटे के साथ भी ऐसा ही मामला कर। तो अल्लाह ताला ने वही भेजी, फरमाया जा दाऊद कुल लिबनिक, अपने बेटे को कह दे अई यकून अली कमा अंत अली अकून लहू कमा अना कुंत लक, अपने बेटे को कह दे कि ऐ दाऊद तुम्हारा बेटा भी मेरे साथ उसी तरह हो जाए जैसे तुम मेरे साथ हो, अगर तुम्हारा बेटा मेरे साथ तुम्हारी तरह हो जाए तो मैं उससे भी उसी तरह बन जाऊंगा जैसे तुम्हारे साथ हो।
یہ موافقت کا معنی ہے محبت، کہ بندہ اگر اللہ کے ساتھ اس کے امر و نہی میں، اس کی رضا میں، اس کی خوشنودی میں، اس کے اوامر میں، اس کی نواہی میں، اس کے احکام میں، ہر چیز میں اس کے ساتھ ظاہراً اور باطناً موافق ہو جائے، تو بندے کی موافقت جب کامل ہو جاتی ہے اللہ سے، تو اللہ کی موافقت اکمل ہو جاتی ہے، تو پھر بندہ زبان پر بات لانے کی حاجت نہیں ہوتی، زبان پر آنے سے پہلے رب اس کو پورا کر دیتا ہے۔ یہ محبت کا صلہ ہوتا ہے، اور پھر اس محبت کا جب اللہ محبت کرتا ہے کسی بندے سے، تو جیسے میں نے حدیث صحیح مسلم کی بتائی کہ محبت اللہ کی طرف سے اترتی ہے، اب یہ حکم قرآن میں بھی آیا ہے۔ میں اصل بتا رہا ہوں کہ عقیدہ محبت، یہ جو تانا دیتے ہیں کہ یہ کیا محبت، محبت کا دم بھرتے ہو، خدا کے بندو تم ایمان سے خارج ہو جاؤ گے ایسی بات کہنے سے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا جس سے اللہ محبت کرے اس بندے کو بھی محبوب انس و جاں بنا دیتا ہے، لوگوں کا محبوب بنا دیتا ہے۔ اور وہ کیسے؟ کہ اللہ جس بندے سے محبت کرتا ہے تو اس بندے کا اپنا حسن لے لیتا ہے، اللہ اس بندے کا اپنا حسن و جمال لے لیتا ہے، اس کے چہرے پر رب اپنا حسن و جمال چڑھا دیتا ہے، اس بندے کی اپنی صفتیں لے لیتا ہے، رب اپنی صفتوں کا لباس پہنا دیتا ہے، اس بندے کے اپنے اخلاق لے لیتا ہے، رب اپنے اخلاق کا رنگ چڑھا دیتا ہے، اس کے دل کی تنگی لے لیتا ہے، رب اپنی وسعت اس کو عطا کر دیتا ہے، اس بندے سے انتقام لینا، غصہ ہونا لے لیتا ہے، رب عفو و درگزر اپنے اخلاق اس بندے کو چڑھا دیتا ہے۔ تو جب بندے اسے دیکھ کر اس کا چہرہ تکتے ہیں، اس سے محبت کرتے ہیں، تو حقیقت میں بندے کا نہیں رب کا حسن تک رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے قرآن مجید میں ہے موسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ پاک نے فرمایا وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّتًا مِّنِّي، قرآن مجید کہ اے موسیٰ میں نے تیرے اوپر اپنی محبت چڑھا دی، تیرے اوپر اپنی محبت کے انوار اتار دیے، تجھے اپنی محبت کا لباس پہنا دیا، اَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّتًا مِّنِّي، تو پھر تجھے ایسا پیارا بنا دیا کہ جو تجھے چکھتا تھا اپنا دل تجھے دے بیٹھتا تھا، اپنا دل دے بیٹھتا تھا۔ اللہ پاک نے اپنی محبت دے دی، اور محبت کیوں نہ دیتا، محبت کیوں نہ دیتا، اس کی بھی بنیادی ایک وجہ تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کی محبت اللہ سے ایسی تھی کہ محبت ایک دوہرا رشتہ ہے، کہ جب اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا طور پر رب ارنی، باری تعالیٰ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، مجھے اپنا آپ دکھا دے، انظر الیک، اپنا مکھڑا دکھا دے، اپنا حسن و جمال دکھا دے، اللہ پاک نے عرض کی بارگاہ میں عرض کیا مولا مجھے اپنا مکھڑا دکھا دے، یہ تو قرآن مجید میں آیا، اب اس کی شرح و رفع نے بیان کی، تو اللہ پاک نے ان کو تو یہ جواب دیا جو قرآن میں ذکر ہے لن ترانی، تو نہیں دیکھ سکتا، مگر عرفا نے بیان کیا کہ اللہ پاک نے اور بات بھی کی تھی، اور یہ فرمایا تھا یا موسیٰ انہو لا یرانی خلیقت الا ماتا، فرمایا نا تو نہیں دیکھ سکتا، کیوں؟ فرمایا کہ میرے حسن و جمال کا عالم یہ ہے کہ مخلوق میں سے جو کوئی مجھے تک لے مر جائے گا، تو نہیں دیکھ سکتا، چونکہ میں نے مخلوق کو وہ آنکھ ہی نہیں دی جو مجھے دیکھ سکے، سو مخلوق میں جو مجھے دیکھ لے گا وہ شہید ہو جائے گا، مر جائے گا۔ بڑی توجہ سے جملہ سمجھنا، بڑی توجہ سے، اس لیے تو نہیں دیکھ سکتا کہ جو دیکھے مجھے مر جائے۔ تو موسیٰ علیہ السلام مچل اٹھے، عرض کیا باری تعالیٰ قال موسیٰ یا رب اراک و اموت احب الی من ان لا اراک بعیش، عرض کیا باری تعالیٰ میں تجھے دیکھ لوں اور مر جاؤں، تیری عزت کی قسم یہ زیادہ عزیز ہے تجھے بن دیکھے زندہ رہنے سے، بن دیکھے زندہ رہنے سے لاکھ درجے عزیز ہے کہ تجھے ایک بار تک لوں بھلے مر جاؤں۔ تو جب بندہ محبوب کو ایک بار تکنے پر اپنی جان بھی قربان کرنے پر آ جائے
तो रब कायनात का कर्म फिर छोटा कर्म नहीं है। फिर उसने तजल्ली की और अपनी तजल्ली, मोहब्बत की तजल्ली का नूर मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे पे चढ़ा दिया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम जब तूर से वापस गए, बेहोशी से होश में आकर गए, तो उनका आलम यह था जो मूसा अलैहिस्सलाम का चेहरा देखता था वो मर जाता था। 40 दिन तक कोई शख्स मूसा अलैहिस्सलाम के चेहरे को तक नहीं सकता था। अलकई तो अलई का मोहब्बत मिन्नी, उसके नूर का जलवा इतना चमकता था कि जिस तरह कोहे तूर जल उठा, जो हजरत मूसा का चेहरा तक था मर जाता। अर्ज किया बारी ताला, अगर ये आलम है तो अब मैं तबलीग कैसे करूंगा? तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि ऐ मूसा, अब जो लिबास उस रात तूने पहना हुआ था तूर पर जब मैंने तजल्ली की थी, उस लिबास का नकाब ओढ़ ले, नकाब ओढ़ ले, तो लोग फिर मरने और नाबीना होने से बच जाएंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम तवील मुद्दत तक नकाब ओढ़े रखते थे। जब नकाब ओढ़ लिया तो आपकी जौजा मोहतरमा भी आपका दीदार करने को तरस गई। हर वक्त नकाब से रहते, नकाब उठाते तो कोई देखता तो नाबीना हो जाता था। अब अगली स्टेज आ गई। एक रोज़ जौजा ने अर्ज़ किया और मौलाए रूम ने बयान किया है, अर्ज़ किया कि हुजूर मूसा अलैहिस्सलाम, मुझे मुद्दत गुजर गई, आपकी जौजा हूँ, खादिमा हूँ, साथ रहती हूँ, मैं आपका मुखड़ा तक नहीं सकती। कभी यार के जलवे की जो तजल्लियात आपके चेहरे पर पड़ी थी, कोई अक्स मैं भी कभी तक लेती, कभी तो दिखा दें। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया कि मैंने अगर नकाब पलट दिया और तूने देख लिया तो तुम्हारी आँखों की बिनाई चली जाएगी। और वो आशिका थी, आशिका थी। अर्ज़ किया मैं एक आँख पर हाथ रख लेती हूँ और मैं जलवा कर लूँ, भले एक आँख चली जाएगी, कोई बात नहीं। एक हाथ पे आँख रख, हाथ रख लिया आँख पर, मूसा अलैहिस्सलाम ने नकाब पलटा, दीदार किया, वजद में आ गई, आँख चली गई। जब आँख चली गई तो खड़ी हुई, कहने लगी खुदा के नाम पर एक बार फिर दिखा दे। पूछा कि अब एक आँख तो चली गई, एक बच गई, कहने लगी ये भी जाने दूंगी, मगर जो लज्जत उस एक दीदार में आई थी वो लज्जत इन आँखों के रखने में नहीं, भले चली जाए मगर एक बार तका दें। मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर नकाब पलटा, उसने हाथ उठाया, दूसरी आँख भी चली गई। जब चली गई तो अब अर्ज़ किया हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कि ये तो मेरा तका मुतालबा था, अब आप दुआ कर दें कि मौला से कि मुझे बदल के आँखें वो दे दे कि जो तुझे तकती रहें और जाएँ भी ना। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर दुआ की तो अल्लाह ने वो आँखें दे दी जो हर वक्त तकती थी। ये जवाब था लन तरानी, ये नहीं कि मुझे देखा नहीं जा सकता, जवाब था तेरे पास वो आँखें नहीं जो मुझे देख सके। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने वो आँखें लेकर दे दी जो हजरत मूसा को तक सके। वो आँखें हजरत मूसा की थी और उनकी जौजा की थी। और ऐ खुश नसीबो, इधर मदीना पाक की सरकार का भी आलम देखो, इनको वो आँखें देखी, वो तूर की तजल्ली देख ना सकती थी। मुस्तफा मा जागल बसरो व मा तगा सुम दना फतदल्ला फकान काबा कौसैन औ अदना, उस मुकाम पर पहुंचे कि खुदा और मुस्तफा सामने थे, पर्दा उठा दिया और बेहिजाब मुस्तफा तकते रहे और खुदा बोला मा जागल बसरो व मा तगा, आग का जलना तो दूर की बात है, झपका भी नहीं है। दोस्तान मुकर्रम, अभी मोहब्बत के बाब में तौहीद का जिक्र छिड़ा हुआ, अभी तौहीद हो रही है, ये तौहीद है। वो आंखें दी जो फिर लाजाग तकती रही। तो ये सब कैसे होता है? जब इंसान मुआफ़कत में कुर्बानी देता है, कुर्बानी देता है, कुर्बानी देता है, तो अल्लाह पाक कुर्बानी रायगानी जाने देता, उसके बदले बहुत कुछ अता कर देता है। अब इसी तरह की कुर्बानी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी दी, और उसको ये हुजूर बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर, हुजूर दाता गंजे, यानी बाद के लोगों ने तो लिखा, मगर तीसरी सदी चौथी सदी के आइमा इमाम दहलवी ने लिखा है कि एक रोज़
इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास बकरियों के 300 रेवड़ थे। कितने रेवड़ थे? 300 रेवड़ थे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास, और वो उनको चरा रहे थे। 400 रेवड़, 400। और फरिश्ते देख रहे थे। अब फरिश्तों ने अर्ज़ किया, बारी ताला, ये इतना दुनियादार है इब्राहिम अलैहिस्सलाम तेरा बंदा, 400 रेवड़ों का मालिक, और तूने इसे अपना खलील बना रखा है, तूने ऐसे इब्राहिम को खलील बना रखा है, 400 रेवड़ों का मालिक, इतना दुनियादार, और कोई नहीं मिलता था तुझे खलील बनाने के लिए। अल्लाह पाक ने फरमाया, ऐसे न कहो, जाके ज़रा मेरे इब्राहिम को आजमा लो, 400 रेवड़ तो हैं मगर आज उसकी मोहब्बत को आजमा लो। जिब्राइल अमीन को भेजा, बारी ताला कैसे आजमाऊँ? फरमाया, इंसानी शक्ल में चले जाओ और जाकर मेरा नाम लेना उसके सामने खड़े होकर, फिर देखना। जिब्राइल अमीन आए इंसानी शक्ल में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम रेवड़ों के साथ बैठे थे पहाड़ की चोटी पर। जिब्राइल अमीन ने आके बवाज़ बुलंद आवाज़ दी, अल्लाहु अकबर आवाज़ दी, अल्लाह का नाम बुलंद किया। इमाम दैलवी की रिवायत में या कुद्दूस के लफ्ज़ आए हैं, अलग अलग लफ्ज़ आए हैं, अल्लाहु अकबर कहा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तड़प उठे, तड़प के नीचे आए और कहा, मेरे महबूब का नाम किसने अलापा है? हाय हाय, किसने अलापा है मेरे महबूब के नाम का, तराना किसने गाया है? एक शख्स खड़ा था, जिब्राइल अमीन थे, कहा मैंने। फरमाने लगे, मुझे एक बार यार का नाम फिर सुना दो। उन्होंने कहा, पहले तो मैंने अपनी मर्ज़ी से अलापा, अब तुम्हारे मुतालबे पे नाम जो लूँ तो क्या दोगे? फरमाने लगे, 400 रेवड़ हैं, आधे 200 रेवड़ दे दूँगा, एक बार नाम सुना दो। आपने दोबारा अल्लाहु अकबर कहा, 200 रेवड़ दे दिए। जब चलने लगे जिब्राइल अमीन तो फिर पकड़ लिया पीछे से कि जाते जाते एक बार और सुना दो। उसने अब क्या दोगे? कहते हैं, जो 200 बच गए हैं ये भी ले जाना, एक बार यार का नाम सुना दो उस लय में। अब आपको समझ आई, हम ख़ास लहन में कुरान का नगमा हो या हुजूर की नात का क्यों सुनते हैं, क्यों सुनते हैं? यार का नाम हो और फिर लहन के प्यार के साथ पढ़ा जाए तो फिर उसका, ये भी सुन्नत इब्राहिमी है और सुन्नत मुहम्मदी है। बुला लिया उन्होंने, फिर अल्लाह का नाम लिया, आपने बकिया 200 रेवड़ भी दे दिए। वो चल पड़े, दौड़े पीछे से फिर पकड़ लिया, जाने वाले एक बार फिर सुना दो। उसने कहा, तुम्हारे पास तो अब बचा ही कुछ नहीं, 400 रेवड़ थे सारे मैंने ले लिए, अब जो नाम सुनाऊँ तो अब क्या दोगे? तो फरमाने लगे, मैं जो बच गया हूँ, तुम्हें किसी नौकर की भी ज़रूरत होगी, मुझे चरवाहा बना के ले जाओ, चरवाहा बनाना, तुम्हारी बकरियाँ चराता फिरूँगा, यार का नाम सुना दो। तो उन्होंने अल्लाह का नाम लिया फिर, तो खुद नौकर बन के साथ चल पड़े कि चरवाहा बना लो। जिब्राइल अमीन पलटे, फरमाया, अर्ज किया, बारी ताला, इसे खलील बनाना तेरा हक का फैसला था। तेरा हक का फैसला था। तो मकसद बात का यह हुआ कि मोहब्बत न गरीबी का नाम है, न अमीरी का नाम है, न झुग्गी और झोंपड़ी में रहने का नाम है, न महल्लात और गाड़ियों में चलने रहने का नाम है। मोहब्बत तो कल्ब का एक ताल्लुक है जिसमें इंसान सब कुछ कुर्बान करने पे तैयार होता है। मैं आपकी तरबियत भी कर रहा हूँ, हम मोहब्बत के दावेदार हैं, हमें अपने गिरेबानों में भी झांकना है। आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के दावेदारों, हमें हुजूर से मोहब्बत का दावा है, वफा कितनी है, कुर्बानी कितनी है, मुआफ़कत कितनी है, ताल्लुक कितना है। अगर मुआफ़कत का फैसला करके जाओ तो कम से कम मुखालिफों का ताना ही कम हो जाएगा, ताना कम हो जाएगा। और फिर मोहब्बत की खूबी यह है कि जब मोहब्बत हो जाती है तो मुआफ़कत के साथ महबूब के हुक्म पर अमल करने का हर बोझ उतार देती है, बड़ा से बड़ा मुश्किल काम भी आसान हो जाता है। ये मोहब्बत की आसानी, मुश्किल काम आसान हो जाता है। हजरत आमिर बिन अब्द कैस रजी अल्लाह तआला अन्हु, ताबेई थे, जलीलुल कद्र ताबेई,
उनकी जब मौत का वक्त करीब आया, वफात का वक्त करीब आया, तो ज़ारो कतार रोने लग गए, ज़ारो कतार रोने लग गए। उनके अहले खाना ने पूछा, फ़कील मा युबकीक, आपको क्या चीज़ रुला रही है, क्यों रो रहे हैं? अब बड़ी तवज्जो से सुनिए कि मोहब्बत अगर हो जाए तो उसके हालात ज़वाहिर क्या होते हैं, मज़ाहिर। उन्होंने कहा, क्यों रो रहे हैं आप, आपकी तो सारी ज़िंदगी इश्क में गुजरी, इश्क इलाही में, अब क्यों रो रहे हैं, मौत का वक्त है। फरमाने लगे, खुदा की कसम दो बातें रुला रही हैं, मुझे नज़र आ रहा है, मुझे जन्नत दिखाई जा रही है, जहाँ मेरा ठिकाना जन्नत दिखाई जा रही है। रो इसलिए रहा हूँ कि जब शदीद गर्मियों में जोहर की नमाज के लिए खड़ा होता था, तो गर्मी की शिद्दत में नमाज जोहर पढ़ने में जो लज्जत आती थी, और सर्दियों की सख्त रातों में जब तहज्जुद के लिए वुजू करता था ठंडे पानी से, तो जो लज्जत उस तहज्जुद के ठंडे पानी के वुजू और गर्मियों की शिद्दत में नमाज जोहर में आती थी, वो दोनों चीज़ें जन्नत में नज़र नहीं आ रही। इसलिए रो रहा हूँ, जब मोहब्बत हो जाती है तो बंदा अल्लाह की इबादत के साथ मोहब्बत करता है, उसको जन्नत की लज्जतें और राहतें भी इतनी अजीज नहीं लगती जितनी उसके हुजूर सर झुकाना और जबीन को सजदा रेज कर देने की लज्जत होती है। इसी वजह से एक और जलील और कदर ताबई हज़रत अय्यूब सख्तियानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी वफात हो गई। इमाम ज़हबी ने, दैलमी ने अस्माउ रिजाल की कुल कुतुब में, तहजीब रिजाल में, तबकात में, कुल किताबों में आया है। तो लोगों ने देखा उनकी कब्र पर तहज्जुद के वक्त गए, तो जब कब्र के करीब से गुजरे तो उनके अंदर तहज्जुद के वक्त नमाज पढ़ने और बावाज़ बुलंद कुरान मजीद की किरात की आवाज़ आ रही थी, और मुनाजात की आवाज़ आ रही थी, किरात कुरान की। लोग हैरान हुए, उन्होंने आके बताया उनके साथियों को, उन्होंने कहा चलो उनके घर पता करें इसका अमल क्या था। वो उनकी साहबजादी के पास गए, बेटी जिंदा थी, बताएं हज़रत अय्यूब सख्तियानी का अमल क्या था ख़ास, पूछा क्या देखा है तुमने। उन्होंने कहा हमने तहज्जुद के वक्त कब्र के अंदर उनकी किरात कुरान की और नमाज पढ़ने की और मुनाजात की आवाज़ सुनी है। बेटी रो पड़ी, बेटी रो पड़ी। उसने कहा खुदा की कसम मैंने अपने वालिद को उम्र भर सुना, एक ही दुआ करते थे, एक ही दुआ, और वो ये थी, अर्ज़ करते थे बारी ताला अगर दुनिया में किसी शख्स को भी मरने के बाद कब्र में तू नमाज पढ़ने की इजाज़त दे, किसी एक शख्स को भी कब्र में इजाज़त दे नमाज पढ़ने की, तो वो मुझे दे देना, ताकि जो लज्जत मुझे तेरी नमाज की सजदा रेजियों में नसीब है वो जन्नत की नेमतों में नहीं मिलेगी। अल्लाह ने दुआ कबूल कर ली। वो तहज्जुद का वक्त आता है तो उनको वो मुनाजात जो उम्र भर रहती थी उनकी कब्र में जारी रही। तो मोहब्बत बंदे के अहवाल को बदलती है, और अगर अहवाल न बदलें तो समझें कि मोहब्बत का दावा झूठा है, मोहब्बत का दावा झूठा है। अब ये तो था इन जनरल, मैंने आपको समझाया कि मोहब्बत का माना क्या है, इसके असरात क्या हैं, मज़ाहिर क्या हैं। अब मोहब्बत इलाही को लेते हैं थोड़ा सा मज़ीद। अल्लाह की मोहब्बत, बंदे को अल्लाह से मोहब्बत होना, अब तक अल्लाह की मोहब्बत थी बंदे के साथ, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में जा बजा फरमाया कि जो मोमिन हैं अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, टूट टूट कर अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अल्लाह की मोहब्बत के बाब में, एक सहाबी थे हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं। अब मैं आपको मोहब्बत के की असल, मोहब्बत के दलाइल, मोहब्बत के एविडेंस, मोहब्बत की अहमियत कुरान और सुन्नत से बयान कर रहा हूँ। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, किसी गज़वा के लिए एक लश्कर भेजा सहाबा कराम का, और एक सहाबी को उनका अमीर बनाया। ये हदीस मुत्तफ़क अलैह सही बुखारी और मुस्लिम में आती, अमीर बनाया। अब वो सफ़र पे हमेशा वो जमात कराता था, इमाम था उनका, नमाज जमात के लिए इमामत कराता। वो सहाबी क्या करता, हर रकत में कुल वल्ला वहद पढ़ता था, हर रकत में कुल वल्ला वहद।
اور اگر کوئی اور سورت بھی پڑھتا تو اینڈ اس رکعت کی سورہ اخلاص قل واللہ احد پہ کرتا تھا. واپس آئے تو صحابہ کرام نے, یہ نئی بات تھی, یہ ایک بدعت تھی, نئی بات تھی. صحابہ کرام نے حضور علیہ السلام کو آ کے شکایت کی, یا رسول اللہ یہ ہر رکعت میں اور ہر سورت کے بعد اینڈ کرتا تھا قل ہو اللہ احد پر. آقا علیہ السلام نے بات سن لی. اب آگے دیکھیے حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا صحابہ کرام کو. اس کو کچھ نہیں کہا, اسے کچھ نہیں کہا. شکایت کرنے والے صحابہ سے کہا جاؤ, فقال صلوہ لأی شیء یصنع ذلک, اس سے جا کے پوچھو کہ وہ ایسا کیوں کرتا تھا. حضور کو سب معلوم ہے, آقا علیہ السلام کو معلوم ہے کہ اس کا جواب کیا ہوگا, مگر نہیں, اس کی زبان سے جواب بقیہ صحابہ کو سنانا چاہتے ہیں, عشق کی بات سنانا چاہتے ہیں. کانوں سے سنو, فرمایا جاؤ اس سے پوچھو ایسا کیوں کرتا تھا. وہ اس کے پاس گئے, فسألوہ, آقا نے بھیجا ہے اور ہم پوچھتے ہیں ایسا کیوں کرتے تھے. فقال لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها, اس نے جواب دیا اس لیے ایسا کرتا تھا ہر رکعت میں کہ اس میں میرے محبوب کا تذکرہ ہے. ہائے ہائے, میرے محبوب کی صفتیں ہیں, قل هو الله احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اس ختم کہاں ہوتی ہے سورت, ولم یکن له کفوا احد, میرا اللہ, قل واللہ, میرا محبوب نویکلا ہے. قل واللہ احد, میرا محبوب نویکلا ہے, اس جیا کوئی نہیں. میرے محبوب رنگا یا سنگ, میرے محبوب جیا کوئی نہیں. او سونا, نہ اس نو کوئی جمن والا, نہ اس وچو کوئی جمن والا, نہ کوئی اودا شریک, نہ کوئی اس جیا, تو میرے محبوب جیا ہے ہی کوئی نہیں. یہ ہے سورہ اخلاص. ہائے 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 ہائے, میرے محبوب جیا کوئی ہے ہی نہیں. لم یکن لہ کفوا احد, فرمایا اس میں میرے محبوب کی صفتوں کا آشکانہ بیان ہے, تو میرا عشق تھا اس لیے میں بار بار یہی پڑھتا تھا. صحابہ کرام نے, سمجھ آئی ہے بات کی, تو صحابہ کرام نے آ کے بتایا یا رسول اللہ وہ یہ کہتا ہے اس لیے پڑھتا تھا. تو حضور علیہ السلام نے پھر بھیجا صحابہ کو, جاؤ اخبروہ, اب جاؤ اسے بتاؤ, ان اللہ یحبہ حبک ایاہ یدخلک جنہ, اسے جا کے بتاؤ جیسے تمہیں اس سے محبت ہے اسی طرح اسے تجھ سے محبت ہے, جیسے تمہاری محبت اس کے ساتھ نویک لی ہے اسی طرح اس کی محبت تیرے ساتھ نویک لی ہے. خالی قل ہو اللہ پڑھتے رہنا, تجھے پکڑ کے جنت لے جائے گا اور محبوب سے ملاقات کرائے گا. اب بولیے کہاں گئی باقی باتیں. ایک رشتہ محبت سورہ اخلاص کے ساتھ فقط اس لیے کہ اس کا مضمون مضمون عشق ہے. توحید میں آقا نے فرمایا جاؤ اس کو بتا دو اسے بھی تم سے اسی طرح محبت ہے. سمجھ آئی ہے بات کی. آقا علیہ السلام تشریف فرما ہیں, امام بیہقی روایت کرتے ہیں اور امام ابو نعیم میں, حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں حدیث کے, سیدنا فاروق اعظم. اب جو اگلی میں بات سنانے والا ہوں, سر سے پاؤں تک کان بن جائیے اور کانوں کو دل بنا لیجئے. صحابہ بیٹھے ہیں مجلس سے, آقا علیہ السلام بیٹھے ہیں, ایک جوان صحابی, ان کا نام ہے مصعب بن عمیر. کیا نام ہے؟ مصعب بن عمیر, جوان صحابی, وہ آ رہا ہے. صحابہ کرام کا ہجوم ہے, عاشقوں کا ہجوم ہے آقا کے ارد گرد, اور مصعب بن عمیر نے کیا کیا ہوا, ایک مینڈا ہوتا ہے نا, مینڈا, مینڈے کو کیا بولتے ہیں آپ, جو چھترا, بکرا چھترا مینڈا, اس کی کھال, اس کی کھال کی چادر بنا کے باندھی ہوئی ہے, نہ قمیض ہے نہ ٹوپی ہے کچھ بھی نہیں, خالی بدن مینڈے کی کھال کی چادر باندھی ہوئی ہے اور ننگے پاؤں مجنونانہ حال چلا آ رہا ہے جوان. آقا علیہ السلام نے صحابہ کرام کی طرف متوجہ ہو کے خطاب کیا,
اور ہائے ہائے فرمایا انظروا الی ھذا الرجل الذی نور اللہ قلبہ، فرمایا میرے صحابیوں اس جوان کو دیکھو جس کے دل کو اللہ نے نور سے روشن کر دیا ہے، اس جوان کو دیکھو جس کے دل کو اللہ نے اپنے نور سے روشن کر دیا ہے۔ صحابہ کرام چونک اٹھے کہ کیا بات سنانے لگے ہیں، پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا لقد رأیتہ بین ابوین، میرے آقا نے فرمایا خدا کی قسم یہ چھوٹا سا بچہ تھا مکہ میں، چھوٹا سا بچہ تھا، اس کے ماں باپ زندہ تھے، میں نے اس وقت اسے دیکھا تھا، ابھی مسلمان نہیں ہوا تھا، اور اس کے ارد گرد دوست یار ہوتے تھے، دوستوں یاروں کے ساتھ نوجوان تھا، ینگ، ماں باپ زندہ تھے، میں نے اس وقت اس کو دیکھا تھا، یک زبان ہی بے اطیب الطعام والشراب ولقد رأیت علیہ حلۃ شراہا بے مئۃ درہم، اس کے ماں باپ اس کو اعلیٰ خوراک دیتے تھے، اعلیٰ مشروب اور جوسز دیتے تھے، اعلیٰ کھانے دیتے تھے، اور میرے آقا نے فرمایا خدا کی قسم میں نے اپنی آنکھوں سے اس زمانے میں 200 درہم کا سوٹ پہنے ہوئے دیکھا اس کو، اس زمانے میں 200 درہم، جب لوگوں کو پہننے کے لیے ٹکڑا نہیں ملتا تھا کپڑے کا، اس کے ماں باپ اتنے امیر تھے، یہ شہزادہ تھا، ماں باپ کی آنکھوں کا تارا تھا، پرنس تھا، شہزادہ تھا، 200 درہم کی قیمت کا سوٹ پہنتے دیکھا تھا۔ یہ فرما کر میرے آقا رو پڑے اور کہنے لگے پھر کیا ہوا، فدعاہ حب اللہ وحب رسولہ الی ما ترون، جب سے خدا اور رسول کا عاشق ہوا اس عشق نے اسے اس حال تک پہنچا دیا ہے، ہائے ہائے ہائے، کہاں وہ امیری، کہاں وہ شہزادگی، کہاں وہ دور، اور جب عشق کی آگ لگی تو دیکھو مینڈے کی کھال پہن کے پھرتا ہے ننگے پاؤں، الی ما ترون، جو اس کا حال دیکھ رہے ہو عشق نے اسے یہاں تک پہنچا دیا ہے۔ آپ کہتے ہیں عشق کا مضمون نہیں ہے قرآن و سنت میں، ارے سارا قرآن و سنت عشق کے مضمون سے بھرا ہے، آقا دکھا رہے ہیں عاشق کا حال دیکھو کہ میں نے وہ دور بھی دیکھا اور اب اس کا حال بھی دیکھو، اور یہ عشق نے اس کو اس حال تک پہنچا دیا۔ پھر ایک اور صحابی ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک اور صحابی، ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ میں آقا علیہ السلام سے ملنے گیا تو وہ مسجد نبی میں بیٹھے تھے، ذوالحجۃین، مسجد نبی میں بیٹھے اور اونچی اونچی آواز سے تلاوت اور اللہ کا ذکر کر رہے تھے، جیسے کرتے ہیں نا اللہ اللہ، کریں سارا حال گونجے اللہ، کریں اللہ، آنکھیں بند کرو، آنکھیں بند کر کے عاشق بنو، عاشق اور مجنوں بنو، مولا کو یاد کرو اور عاشقوں کی طرح پکارو اللہ، پیچھے تک پکارو، آقا علیہ السلام نے فرمایا۔ صحابی کہتے ہیں میں حضور سے ملنے گیا تو یہ صحابی ذوالحجۃین اونچی اونچی آواز سے ذکر کر رہا تھا مسجد نبوی میں، میں آقا علیہ السلام سے ملا اور میں نے کہا یا رسول اللہ مجھے یہ ریاکار لگتا ہے، فرمایا خبردار ریاکار نہ کہو، تمہیں معلوم نہیں ذوالحجۃین ہے، میرا غلام ہے۔ بات ختم ہو گئی، کچھ دن گزرے، اس کی ڈیتھ ہو گئی اس صحابی کی، اور صحابی کہتے ہیں ہم کانپ اٹھے، آدھی رات کا وقت تھا، اندھیری رات تھی، خبر ملی کہ اس کے جنازہ ہو گیا، تدفین ہو گئی ہے، تو میں دوڑا، چونکہ حضور نے کہا تھا خبردار اسے ریاکار نہ کہو میرا غلام ہے، تو میں گیا، چلو جنازہ رہ گیا، میں جا کے تدفین میں شریک ہو جاؤں، تو کہتے ہیں جب گیا تو آدھی رات کا وقت، قبرستان میں حضور اس کی قبر پہ خود کھڑے ہیں،
और कब्र में खड़े हैं, सहाबा कराम को उतारा हुआ है और कब्र खोद रहे हैं और फरमा रहे हैं भाई इसकी कब्र को खुला रखो, अल्लाह तुम्हारी कब्र को खुला करेगा। फिर जब उतारने लगे तो बार बार फरमाते हैं जरा नरमी से लेना, इसकी मैयत को तकलीफ ना हो, अल्लाह तुम्हारे साथ नरमी करेगा। इतना कंसर्न था। सहाबा कहते हैं हमने अर्ज की या रसूलल्लाह लगता है आपको इससे बड़ी मोहब्बत है। फरमाया क्यों ना हो, इसको मुझसे मोहब्बत थी, हाय हाय इसको अल्लाह रसूल से मोहब्बत थी, तो मैं नहीं चाहता कि इसकी मैयत को भी थोड़ी सी तकलीफ हो, अल्लाह रसूल से मोहब्बत थी, तो कब्र पे खड़े हैं मेरे आका। लोगों खुदा की कसम अल्लाह रसूल की मोहब्बत पर जियो और अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत पर मरो और मोहब्बत में वफा करो। इस हाल में मरो कि जिस तरह उसकी कब्र पे मुस्तफा खड़े कह रहे थे नरमी से काम लेना, खुदा की इज्जत की कसम जब खुदा और रसूल की मोहब्बत के साथ आपकी मैयत लहद में उतारी जाएगी तो मुस्तफा फरिश्तों से कहेंगे मेरी मोहब्बत करने वाला है नरमी से काम लेना। फिर आका अलैहिस्सलाम हमेशा दुआ करते। हुजूर की दुआ भी दुआए मोहब्बत होती। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया सहाबा कराम को कि सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम की दुआ ये थी, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की दुआ। इमाम तिरमजी ने रिवायत किया, हदीस सही हसन है, उनकी दुआ क्या थी, कान मिन दुआ दाऊद अलैहिस्सलाम यकूलो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बक وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك واجعل حبك احب الي من نفسي واهلي ومن الماء البارد। آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ داؤد علیہ السلام یہ دعا کرتے تھے کہ باری تعالیٰ میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں اور جو تجھ سے محبت کرے اس بندے کی محبت مانگتا ہوں और उस अमल की मोहब्बत मांगता हूँ जो अमल मुझे तेरी मोहब्बत के करीब कर दे। अरे अल्लाह मुझे अपनी मोहब्बत मेरी जान से भी अजीज तर कर दे, मेरी अहलो अयाल औलाद से भी अजीज कर दे और इतनी महबूब कर दे अपनी मोहब्बत के ठंडे पानी के पीने से वो सुकून सीने में ना आए जो तेरी मोहब्बत से आता है। और फिर आका अलैहिस्सलाम खुद दुआ करते, ये दाऊद अलैहिस्सलाम की दुआ थी, फिर खुद दुआ करते, अल्लाहुम्मा रज़ुकनी हुब्बक वहुब्बा मैं यनफाउनी हुब्बहु इंदक, बारी ताला मुझे अपनी मोहब्बत अता कर और उस शख्स की मोहब्बत दे जिससे मोहब्बत करना तेरे हुजूर मुझे नफा देगा, जिससे मोहब्बत करना मुझे तेरे करीब कर देगा, जिससे मोहब्बत करने से तू राजी हो उसकी भी मोहब्बत दे। तो पता चला कि आकल इस्लाम की सुन्नत में अल्लाह से मोहब्बत करना भी है और अल्लाह के उन बंदों से मोहब्बत करना भी है जिनसे अल्लाह मोहब्बत करता है और जिनकी मोहब्बत करने से अल्लाह करीब होता है। ये वो मोहब्बत का सारा बुनियादी उसूल है। सो दीन इस्लाम और ईमान इसकी बुनियाद मोहब्बत पर है और हर रिश्ते की बुनियाद मोहब्बत पर है, हर रिश्ते की बुनियाद मोहब्बत पर है। जिस तरह अल्लाह से ताल्लुक मोहब्बत पर कायम है, इस तरह मुसलमान का रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक भी मोहब्बत पर कायम है। हर चीज मोहब्बत के ताबे है। ताल्लुक की असास मोहब्बत है, ईमान की असास मोहब्बत है, ईमान का बीज मोहब्बत है, ईमान का कमाल मोहब्बत है। अल्लाह की मोहब्बत का तज़किरा सुन लिया, अब आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत। कुरान मजीद में हुक्म दिया गया अन नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम। अब मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी की शान ये है कि जो मोमिन हैं उनके नज़दीक महबूब हुजूर अलैहिस्सलाम उनकी जानों से भी ज़्यादा महबूब है। मोमिन वो है जो आका अलैहिस्सलाम को अपनी जान से भी ज़्यादा महबूब रखे। ये कुरान है और जान की मोहब्बत का आपको अंदाज़ा है। बंदा सब कुछ कुर्बान कर सकता है मगर जान कुर्बान, बोलिए,
फरमाया जब तक बंदा हुजूर से मोहब्बत अपनी जान से बढ़कर न करे तब तक वो मोमिन नहीं। हदीस में तो है मगर ये कुरान की आयत है, कुरान का हुक्म है सूरह अहज़ाब में। और फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया हदीस में हज़रत अनस इब्ने मालिक सही बुखारी में सही मुस्लिम में फरमाया ला युमिनु मारूफ हदीस है अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वलदिही व वालिदिही व अहलिही व मालिही व नास अजमईन। फरमाया कोई शख्स उस वक्त तक ईमान वाला ही नहीं हो सकता जब तक वो अपनी औलाद से बढ़कर अपने वालिदैन से बढ़कर अहलो अयाल से बढ़कर माल व दौलत से बढ़कर हत्ता के सारी कायनात के इंसानों से बढ़कर मुझसे मोहब्बत न करे। और हर शय से बढ़कर मोहब्बत करने का नाम इश्क है। जब मोहब्बत हर एक मोहब्बत से बढ़ जाए और अपनी इंतहा को जा पहुंचे उसे इश्क कहते हैं। तो फरमाया जब तक मोमिन मुझसे इश्क ना करे और इश्क हर मोहब्बत से ऊपर ना चला जाए उस वक्त तक वो साहिब ईमान नहीं। अब आइए बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है, हज़रत अनस इब्ने मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं। फरमाते हैं आका अलैहिस्सलाम की मजलिस में हम बैठे थे, एक शख्स आया, उसने आके पूछा मतस्सा अतो या रसूल अल्लाह आका क़यामत कब आएगी। उसने सवाल किया क़यामत कब आएगी। आका अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा माज़ा अअदत्त लहा, क़यामत का पूछने वाले कि क़यामत कब आएगी ये बता कि तूने क़यामत की तैयारी क्या कर रखी है। अब आजकल ये एक सवाल था, इसकी फिक्र है दीन में कि क़यामत की तैयारी करो, मगर उस क़यामत की तैयारी को बाढ़ में फेंकें जो मुस्तफ़ा की मोहब्बत से खाली है। वो क्या क़यामत की तैयारी है, क़यामत के दिन तुम्हें ऊंधा लटका दिया जाएगा कि जो कहे मैं क़यामत की तैयारी करके आया हूँ और उसके नाम आमाल में हुजूर की मोहब्बत और इश्क न मिले रब्बे कायनात उस तैयारी वाले को तैयारी समेत दोज़ख में फेंक देगा। आका ने पूछा तुम्हारी तैयारी क्या है क़यामत के लिए। सहाबी ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, ये लफ्ज़ सुनने वाले हैं सहाबी के, का मा अअदत्त लहा मिन कसीर अमलिन वला सलातिन वला सौमिन वफ़ी रिवायतिन वला सदाकतिन वला अमलिन इल्ला इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलह। बुखारी और मुस्लिम की हदीस। अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह क़यामत की और तैयारी तो मेरे पास कोई नहीं, और लफ्ज़ सुनिए मा अअदत्तु लहा मिन कसीर अमलिन, अमल भी ज़्यादा कोई नहीं मेरे पास, वला सलातिन नमाज़ों का भी ढेर नहीं है मेरे पास, फ़र्ज नमाज़ें होंगी इजाफी नमाज़ें नहीं हैं, वला सयामिन रोज़े भी बहुत ज़्यादा नहीं, वला सदाकतिन सदका खैरात भी ज़्यादा नहीं, तो आमाल की तैयारी तो मेरे पास कोई नहीं। तो आका अलैहिस्सलाम ने पूछा तो फिर है क्या, पूछा फिर क्या है तुम्हारे पास क़यामत के लिए, पूछने जो आ गए हो क़यामत कब आएगी, तो न तुम्हारे पास नमाज न रोज़ा न ज़कात न सदक़ात न अमल कसरत के साथ, तो क्या है। अब सहाबी का जवाब सुनिए, उसने कहा इल्ला इन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूला, बस एक अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत है मेरे पास, एक अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत है। अब यहाँ बड़ी तवज्जो से एक नुक्ता समझ लें, अल्लाह की मोहब्बत का मज़मून तो पहले खुल चुका है, वो कहते हैं मेरे पास अल्लाह रसूल की मोहब्बत है, अल्लाह की मोहब्बत का मज़मून वो कहते हैं अमल भी कोई नहीं, नमाज की कसरत भी नहीं, रोज़े की कसरत भी नहीं, इबादत भी नहीं, सदका खैरात भी नहीं, तो अल्लाह की मोहब्बत और क्या होती है। जो लोग अमल को मोहब्बत का नाम देते हैं फ़कत और कहते हैं सिर्फ अमल का नाम मोहब्बत है, वो बहकावे में हैं। अमल मोहब्बत के कमाल के लिए लाजिम है, मोहब्बत की तकमील के लिए लाजिम है, मगर अमल ऐन मोहब्बत नहीं है, अमल शर्त मोहब्बत है, अमल तकाजा मोहब्बत है, अमल वाजिबात मोहब्बत में से है, अमल मुकम्मलात मोहब्बत में से है, मुकम्मलात मोहब्बत को मुकम्मल करने वालों में से है, मगर ऐन मोहब्बत और है, उसका ताल्लुक दिल की दुनिया से है और अमल और चीज़ है। आज की यार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल की मोहब्बत है, अमल की कसरत नहीं।
तो हुजूर ने सुन के फरमाया अंतमा मन अहबाबता, जो मुबारक हो जिससे तुम्हें मोहब्बत है, क़यामत के दिन तुम उसके साथ खड़े किए जाओगे। जिसके साथ तुम्हें मोहब्बत है, अंत मा मन अहबबता। अगला एक नुक्ता जरा और सुन लीजिए। अब उसमें अल्लाह के साथ भी कोई खड़ा होगा क़यामत के दिन? अंत मा मन अहबबता, जिसके साथ मोहब्बत है उसी के साथ खड़े किए जाओगे। क्या कोई शख्स अल्लाह के साथ भी खड़ा किया जाएगा? बोलिए, कोई शख्स दावा करता है जी मैं अल्लाह के साथ खड़ा किया जाऊंगा? नहीं, अल्लाह के साथ कोई खड़ा नहीं होगा। कहिए ऊंची आवाज से, अल्लाह के साथ कोई खड़ा नहीं होगा। अल्लाह जब अर्श की कुर्सी पर बैठेगा उसके साथ कोई बैठा हुआ? ऊंचा कहें, कोई। अब एक एक्सेप्शन है, सिवाय एक जात के, सिवाय एक जात के। हदीसे पाक में है, अर्श की जिस कुर्सी पर रब बैठा होगा उसकी दाएं जानिब अर्श के स्टेज पर अल्लाह मुस्तफा के लिए कुर्सी लगवाएगा और हुजूर अलैहिस्सलाम को अर्श पर अपने साथ कुर्सी पर बैठाएगा। अल्लाह के साथ कोई नहीं खड़ा होगा सिवाय मुस्तफा के। अल्लाह के साथ कोई नहीं बैठेगा सिवाय मुस्तफा के। खुदा कयामत के दिन सदरे मजलिस होगा, मुस्तफा कयामत के दिन उस महफिल के मेहमान खुसूसी होंगे। अर्श स्टेज होगा, खुदा की कुर्सी कुर्सी सदारत होगी, मुस्तफा की कुर्सी कुर्सी शफात होगी। और हुजूर की कुर्सी अर्श पर अल्लाह के साथ लगवाई जाएगी। इसी हजरत अब्दुल्ला इब्ने सलाम ने रिवायत किया, सहाबी। इसी हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास ने रिवायत किया, इसी हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर ने रिवायत किया, इसी हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने रिवायत किया, इसी हजरत मुजाहिद ताबेई ने रिवायत किया। और इसको इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा कि जो मुस्तफा की कुर्सी क़यामत के दिन अर्श पर खुदा के साथ न माने वो बेईमान है। इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा। और इमाम अबू दाऊद ने कहा, इमाम अबू दाऊद ने, जो अर्श पर खुदा की कुर्सी के साथ मुस्तफा की कुर्सी ना माने उसके इस्लाम पर शक है। इसके लिए दलाइल हैं मेरी किताब शफात पर। अहसनुस्सनाअ, लिखिए भाई, अहसनुस्सनाअ फी इस्बात शफाअ। मेरी इस किताब में पूरा बाब मैंने कायम किया है और कोई 60-50 सफात अहादीस के दलाइल मैंने दिए हैं कि अर्श पर हुजूर की कुर्सी बिछाई जाएगी। खैर, तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था, हुजूर ने फरमाया कि जिसके साथ तुझे मोहब्बत है उसी के साथ खड़ा किया जाएगा। इशारा इस अमर की तरफ था कि तुझे मुझसे मोहब्बत है, अगर कसरत नहीं भी कोई बात नहीं, मोहब्बत तुझे मेरे साथ क़यामत के दिन मेरी कमरी के साथ रखेगी। सैयदना फ़ारूक़ आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आका अलैहिस्सलाम के पास खड़े हैं, सही बुखारी की हदीस है, चल रहे हैं साथ। आका अलैहिस्सलाम ने ऐसे हाथ पकड़ा हुआ है, सैयदना फ़ारूक़ आज़म का ऐसे हाथ पकड़ा हुआ है, हाथ पकड़ के चल रहे हैं साथ साथ। चलते हुए सही बुखारी की हदीस से सही अब्दुल्ला बिन हिशाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, सैयदना फ़ारूक़ आज़म ने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, वो सच्चे लोग थे, सच्चे, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, लअंता हब्बु इलैया मिन कुल्ल शैइन इल्ला मिन नफ्सी। आका, सच बात बताता हूँ, कायनात की हर शय से बढ़कर मुझे आपसे मोहब्बत है सिवाय अपनी जान के, सिवाय अपनी जान की मोहब्बत ज़्यादा है, बाकी कायनात की हर शय से ज़्यादा मोहब्बत है आपकी। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कालन फ़कालन नबीउल्लाह, उमर नहीं, ईमान मुकम्मल नहीं हुआ। फारूक आज़म को फरमाया, फरमाया वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन नफ्सिक, खुदा की इज्जत की कसम, जब तक मैं तुम्हारी जान से भी ज़्यादा महबूब न हो जाऊँ तुझे, उस वक्त तक ईमान कामिल नहीं होगा। इतनी बात कहने की देर थी, फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बोल उठे, अर्ज़ किया या फ़काल उमर फ़इन्नहु अल आन
واللہ لانت حب الی من نفسی آقا, آپ کی زبان مبارک سے افعال واز نکلے, ان الفاظ نے میرے دل کی کایا پلٹ کے رکھ دی, اب اس لمحے مجھے آپ سے اتنی محبت بڑھ گئی کہ میری جان بھی پیچھے رہ گئی. جب یہ کہا جان سے بھی بڑھ گئی آپ کی محبت, تو فقال النبی الان یا عمر, عمر اب ایمان مکمل ہوا ہے رضی اللہ تعالی عنہ. سمجھے بات؟ اب ایک اور حدیث, وہ بھی صحیح بخاری سے, تاکہ کوئی حوالہ ریفرنس کمزور نہ ہو, یا قرآن سے یا بخاری مسلم سے. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں, سیدنا فاروق اعظم. صحیح بخاری کی حدیث صحیح ہے, بڑا عظیم مضمون ہے محبت رسول پر. صحابہ کرام کا دور ہے, آقا علیہ السلام کے زمانے میں ایک شخص تھا, صحابی تھا, اس کا نام تھا عبداللہ, اور اس کو عبداللہ الحمار کہتے تھے کسی وجہ سے, عبداللہ الحمار. اب وہ کیا کام کرتا تھا, جب مجلس ہوتی, صحابہ کرام بیٹھے ہوتے, وہ یہ سوچتا تھا, ہر کوئی اپنا پرابلم لے کے آتا ہے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں, کوئی اپنی بیوی کا مسئلہ لے کے آیا ہے, کوئی بچوں کا مسئلہ لے کے آیا ہے, کوئی گھر کے روزگار کا مسئلہ لے کے آیا ہے, کوئی ذاتی پریشانی, کوئی ایمان اور اسلام کا مشکلات, ہر کوئی اپنی مشکلات کے ساتھ آتا ہے, اور آقا علیہ السلام سارا دن لوگوں کی مشکلات کو سنتے اور حل کرتے. اس نے دیکھا ہر کوئی اپنی مشکلات سنا سنا کے حضور کو تھکاتا ہے, حضور کو ہنساتا کوئی نہیں. وہ صحابی عبداللہ الحمار, اس کی سوچ یہ تھی, سوچ ہز تھنکنگ, کہ آقا علیہ السلام کو ہنساتا کوئی نہیں, جوک کوئی نہیں کرتا, کوئی مزہ نہیں کرتا کہ آقا ہنسیں, کچھ آپ کا بوجھ ہلکا ہو, آپ کی طبیعت فریش ہو جائے, یہ کوئی نہیں کرتا. جو آتا ہے مشکلات اور پریشانیاں ہی سناتا ہے. اب وہ کیا کرتا, وہ مجلس میں بیٹھتا, اس نے کبھی کوئی اور مسئلہ نہیں پوچھا, کوئی مسئلہ اس نے نہیں پوچھنا, ہر پانچ منٹ کے بعد کوئی لطیفہ سنا دیتا تھا آقا علیہ السلام کو, اور لطیفہ سنانا اور حضور کو ہنسا دینا, اور آقا علیہ السلام ہنس پڑتے, وہ ہنس پڑتے تو وہ خوش ہو جاتا کہ حضور فریش ہو گئے ہیں, آپ کا بوجھ اتر گیا ہے. آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا اس شخص کی نیت کا, اور کہ محبت کی کیفیت کیا تھی. پھر پانچ دس منٹ گزرتے, وہ سب کو چپ کراتا, کوئی اور لطیفہ سنا دیتا, بس یہ اس کا عمل تھا, یہ اس کا. میں نے اپنی پوری زندگی میں, میں نے اپنی زندگی میں اس کے سوا کہ وہ نوافل بہت پڑھتا تھا, تہجد بہت پڑھتا تھا, ساری رات قیام کرتا, روزے رکھتا, جہاد کرتا, اس کے دیگر اعمال کا ذکر کسی حدیث میں میں نے نہیں پڑھا زندگی میں, میں نے نہیں پڑھا. یہی پڑھا ہے اس کا عمل, کہ بس حضور کو پانچ پانچ دس دس منٹ بعد ہنساتا رہتا تھا, ہنساتا رہتا, خوش کرتا تھا. اب اس سے اس نے کوئی گناہ کر بیٹھا, بڑا گناہ کر بیٹھا, اس کو سزا ملی, حد جاری ہوئی. کچھ عرصے بعد پھر گناہ کر بیٹھا, پھر اس پر حد جاری ہوئی, پنشمنٹ, پھر گناہ کیا, پھر حد جاری ہوئی. تو صحابہ کرام مسجد نبوی میں بیٹھے اس کا ذکر کر رہے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ لعنت ہو اس شخص پر, اس عبداللہ الحمار پر لعنت ہو کہ اس کو سزا دی ہے, آقا علیہ السلام نے سزا دلوائی اور وہ پھر بھی باز نہیں آیا, پھر گناہ کر بیٹھا, پھر سزا ہوئی, پھر گناہ کر بیٹھا, باز ہی نہیں آتا, تو اس پر لعنت بھیج رہے تھے. جب اس پر لعنت بھیجنے کی آواز بلند ہوئی, آقا علیہ السلام تیزی سے باہر آ گئے مسجد نبوی میں. صحیح بخاری کی حدیث صحیح سنا رہا ہوں, باہر آ گئے اور سن کر فرمایا لا تلعنوہ, خبردار اس پر لعنت نہ بھیجو. صحابہ کرام سہم گئے, روک دیا, خبردار اس پہ لعنت نہ بھیجو. آقا نے فرمایا فواللہ ما علمت انہ یحب اللہ ورسولہ, خدا کی قسم وہ اللہ اس کے رسول سے محبت کرتا ہے, بے شک اس سے گناہ کا ارتکاب ہو گیا, حد جاری ہوئی, پھر گناہ کر بیٹھا, حد جاری ہوئی, پھر گناہ کر بیٹھا, حد جاری ہوئی. اس کے عمل کی کمزوری اپنی جگہ بجا, مگر لعنت نہیں بھیجنے دوں گا. ہائے ہائے ہائے, آ کے سہارا بن گئے, ڈال بن گئے, خبردار یہ گوارا نہیں کروں گا کوئی عبداللہ بیعت الحمار پہ لعنت بھیجے. آقا کیوں؟ فرمایا اسے مجھ سے محبت ہے.
اللہ رسول سے محبت ہے، روک لیا لعنت بھیجنے سے. اب جب یہ نقطہ بلند ہوا کہ اس سے محبت ہے خدا رسول سے، تو وہ محبت کہاں سے ثابت ہوئی؟ اس محبت کے کوئی ثبوت اور مظاہر بھی تو ہونے چاہیے. نہ تذکرہ کوئی جہاد میں آتا ہے، نہ تہجد میں آتا ہے، نہ نوافل میں، نہ صیام میں، نہ صدقات میں، ایک ہی تذکرہ ملتا ہے. اور وہ کیا؟ وَكَانَ يُدْحِكُ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمَ، حضور کو ہنساتا تھا. صحیح بخاری کے لفظ ہیں، بھائی یہ اس کا عمل ہے، حضور کو ہنساتا تھا. آقا علیہ السلام سمجھ گئے وہ اس لیے ہنساتا، اپنی خاطر نہیں، وہ میری طبیعت کو، میرے بوجھ کو ہلکا کرنے کے لیے. وہ سارا دن صبح سے شام تک دیکھتا ہے کہ لوگوں کی پریشانیاں سنتا ہوں، دکھ درد سنتا ہوں، سارے دکھ اٹھاتا ہوں، مگر میرا بوجھ اٹھانے والا کوئی نہیں. وہ مجھے لطیفے سنا کے بار بار ہنساتا ہے. ہنسانا، مجھے ہنساتے رہنا، یہ محبت کے بغیر نہیں ہو سکتا. اس لیے فرمایا لا تلعنوا، اس پر لعنت نہ بھیجو، اللہ رسول سے محبت کرتا ہے. تو لوگوں پتہ چلا کہ اصل ایمان محبت ہے، اصل ایمان محبت ہے، محبت ہے جڑ، درخت کی جڑ محبت ہے. اور اعمال صالحہ، نیک اعمال، نماز، روزہ، زکوٰۃ، کل نیک اعمال، اضافی اعمال، یہ اس درخت کا پھل پھول ہیں، پھل ہیں. اگر کسی سال پھل نہ لگے، درخت پہ پھل نہ لگے، مگر جڑ سلامت ہو، جلی نہ ہو، تو کبھی نہ کبھی پھل پھر لگ جاتا ہے. جڑ نہ جلے تو پھل، اگر اس سال نہیں لگا تو اگلے سال لگ جائے گا. ذرا پانی زیادہ دے دیں گے، ٹریٹمنٹ کر لیں گے، پھل آج نہیں لگا کل لگ جائے گا. مگر جڑ جل جائے تو پھر نہ پھل لگتا ہے نہ درخت بچتا ہے. لوگوں، ایمان کے درخت کی جڑ محبت ہے، اور پھل اعمال صالحہ ہیں. اگر اعمال صالحہ میں کمی رہ گئی تو محبت اس کمی کو پورا کر لے گی کہ آپ کو پھر پکڑ کے اعمال صالحہ کی طرف لے آئے گی. مگر محبت رسول اگر دل سے نکل گئی تو اعمال صالحہ نہیں رہیں گے، بلکہ باعث سے دوزخ جہنم ہو جائیں گے. لہذا سامان کرو کہ آپ کے دل اللہ اور اس کے رسول کی محبت سے سج جائیں، اور محبت کی زینت اور بہار دلوں میں آ جائے. یہ سامان کرو، اور یہ سامان ہے. آج آپ کو ایک مبارکباد دینا چاہتا ہوں، اور خود اپنی نہیں، ایک مبارکباد آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجی ہے. وہ مبارکباد آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. پھر جب حضور کی مبارک پہنچ جائے گی تو پھر مبارکبادی قبول کر کے اپنی زندگیوں میں تبدیلی لانے کے لیے بھی تیار ہوں گے، کچھ وفاداری کا آغاز کریں گے. دیکھیے، میں ایسا شخص نہیں ہوں کہ بڑے بڑے سخت وعدے لوں. میں بڑے سخت وعدے نہیں لینے والا آدمی، میں نرمی دیتا ہوں. مگر صرف اتنا کہتا ہوں کہ کم سے کم وفاداری کا آغاز ہو جائے، وفاداری کا آغاز ہو جائے، تاکہ میں جاؤں تو کچھ احساس کر کے جاؤں کہ میری محنت کچھ رنگ لے آئی. آقا علیہ السلام نے مبارکباد دی آپ کو. مبارکباد کیا دی؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اس مبارکبادی کو، اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحیح ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے. آقا علیہ السلام نے فرمایا صحابہ کرام کو، اور صحابہ کرام کو رشک آ گیا، صحابہ کرام کو رشک آ گیا، آپ پر رشک آیا ہے، آپ پر. آپ حیران ہو رہے ہوں گے کہ ہم کہاں تھے وہاں اس وقت. نہیں، آپ تھے، ہائے ہائے، ہم نہیں دیکھ رہے تھے حضور کو، حضور تو دیکھ رہے تھے، ہم دیکھنے کے قابل نہ تھے، پیدا نہ ہوئے تھے، مگر حضور تو عالم ارواح میں ہمیں دیکھ رہے تھے. مبارکباد دی میرے آقا نے، فرمایا قال من اشد امتی لی حبن، صحابہ کرام سے کہا آخری زمانہ آئے گا میری امت کا، کہ اس آخری زمانے میں میری امت کے لوگ مجھ سے ٹوٹ کر محبت کریں گے، ٹوٹ کر محبت کریں گے. اشد من اشد امتی لی حبن ناس یکونون بعدی، بعد میں آئیں گے میری امت کے لوگ
और मुझसे इश्क करेंगे, टूट कर मोहब्बत करेंगे। यवद्दु अहदुहुम लौ रानी बिअहलिही व मालिही, और उनमें से हर शख्स मुझसे ऐसा इश्क करेगा कि वो लोगों से पूछते फिरेंगे कि कोई तरीका है हुजूर की ज्यारत हो जाए। कोई तरीका है कि हुजूर की ज्यारत हो जाए, और वो कहेंगे खुदा की कसम अगर एक बार हुजूर की ज्यारत हो जाए मेरी जान व माल भी चला जाए, मेरे अहल व अयाल भी चला जाए, मगर एक बार दीदार मुस्तफा हो जाए, मेरे एक दीदार पर सब कुछ लुटाने पे तैयार होंगे। और ये मेरी उम्मत के आखिरी जमाने में वो लोग होंगे जो इश्क करेंगे मगर मुझे देखा नहीं होगा, देखा नहीं होगा। अब ये जो मैंने आपको कहा, मैं इस पर मैंने लफ्ज़ बोला था मुबारकबाद का, फरमाया लौ रानी बिअहलिही व मालिही, माल व दौलत और अहलो अयाल सब कुछ लुटा कर भी मेरी ज्यारत अगर नसीब हो जाए तो वो उन्हें इश्क का सौदा सस्ता होगा। अब इस पर आकर इस्लाम ने पूछा सहाबा कराम से, अम्र बिन शुएब रिवायत करते हैं, आपको मैं मुबारकबादी के लफ्ज़ एंड में बताऊँगा, रिवायत करते हैं आकर सलाम ने सहाबा कराम से पूछा अय्युल खल्क अजबो इलैकुम ईमाना, सहाबा से कहा बताओ सबसे बेहतरीन ईमान किसका है, सबसे बेहतरीन ईमान किसका है। सहाबा कराम ने कहा कालू अल मलाइका, या रसूल अल्लाह फरिश्तों का, या रसूल अल्लाह फरिश्तों का सबसे बेहतरीन ईमान होगा। आकल इस्लाम ने फरमाया वमा लहुम ला युमिनून वहुम इंद रब्बिहिम, उनका ईमान सबसे बेहतरीन कैसे हो गया, वो तो हर वक्त रहते ही अर्श पर आसमान पर हैं और खुदा की अनवार तजलियात देखते हैं, अगर वो ईमान नहीं लाएंगे तो और कौन लाएगा, उनका ईमान अजब नहीं है, बड़ा अजीब नहीं है उनका ईमान। फिर पूछा बताओ पूरी मखलूक में सबसे प्यारा और अजीम ईमान किसका है। फिर सहाबा कराम ने कहा कालू अन नबीयून, या रसूल अल्लाह फिर अंबिया का ईमान सबसे बेहतर होगा, अपनी अपनी समझ और सूझ के मुताबिक जवाब दे रहे हैं अंबिया का होगा। फरमाया वमा लहुम ला युमिनून वल वहयु यनज़िलु अलैहिम, अंबिया का ईमान अजीब तर कैसे हो गया, उन पर अल्लाह की वही उतरती है, अगर वो ईमान नहीं लाएंगे तो और कौन लाएगा। सहाबा कराम चुप कर गए, अब उनकी समझ में ना आए कि अब क्या जवाब दूं। आका ने फिर सवाल किया बोलो, आका अलैहिस्सलाम ने फिर पूछा अय्युल खल्क अजबो ईमानन, कौन सी मखलूक और तबका सबसे बेहतरीन ईमान वाला है। फिर सहाबा कराम ने सोच के जवाब दिया फनहनो या रसूल अल्लाह, फिर शायद हम होंगे, हम होंगे। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं वमालकुम ला तुमिनूना व अना बैना अज़हुरिकुम, तुम्हारा ईमान अजीब कैसे हो गया, हर वक्त तुम्हारी आंखों के सामने मैं रहता हूं, मेरी उंगली के इशारे से चांद को टुकड़े होता देखते हो, मेरे हाथ से डूबा सूरज पलटता देखते हो, मेरे इशारे से कंकरियों का कलमा पड़ता देखते हो, मेरे इशारे से दरख्त जमीन का सीना चीर कर सजदा करते हैं देखते हो, मेरे इशारे से जानवर मेरे सजदे करते हैं देखते हो, ये सब कुछ देख कर फिर भी तुम्हारा ईमान लाना कोई अजीब बात है नहीं, बताओ अजीब ईमान किनका है, अजीब ईमान किनका है। फिर सहाबा कराम ने हैंड्स अप कर दिए, आज के या रसूलल्लाह फिर आप ही जवाब दें, आप ही जवाब दें। तो आका अलैहिस्सलाम बोले फरमाया इन्ना अजबल खल्क इलैया ईमानन, मेरे नजदीक सबसे अजीब और खूब ईमान उन लोगों का है लकौमिन यकूनून बादी, जो बाद के जमानों में आएंगे और मुझे देखा नहीं होगा, मेरी बातें पहुंचेंगी और मुझसे मोहब्बत करेंगे और मुझ पर ईमान लाएंगे, जो बात पहुंचेगी बिन देखे मानेंगे अमल करेंगे, उनका ईमान अजीब होगा कि उनके सौदे बिन देखे सौदे होंगे। ये जो बिन देखा सौदा बड़ा अजीब होता है, हारून और रशीद का जमाना था, वो और उसकी बीवी मलका जुबैदा खातून दोनों बग्गी में सफ़र कर रहे थे, बग्गी जो मैनहट्टन में होती है
हैं, उस पे सफर कर रहे थे। रास्ते में दरिया दजला के किनारे से गुजरे और वहां एक बाबा बैठा था, मलंग, मजजूब दरवेश। उनका नाम था बहलूल। उनका नाम क्या था? बहलूल। और लोग उनको बहलूल मजजूब भी कहते, बहलूल मजनू भी कहते और बहलूल दाना भी कहते। हजरत हारून और रशीद के जमाने में खलीफा। वो दरिया दजला के किनारे, बच्चे जब सैंडी बीच पर जाते हैं ना, स्मॉल किड्स व्हेन यू गो टू सैंडी बीचेस एंड यू मेक स्मॉल हाउसेज विद वेट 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 सैंडी सैंड्स, तो वो पांव डाल के तो घर बना रहा था सैंडी बीच पर। हारून और रशीद को कहा उसकी बीवी ने, जुबैदा खातून ने, कि चलो इस बाबे के पास। हारून रशीद चल पड़ा, जाके पूछा जुबैदा खातून जो क्वीन थी, क्वीन ऑफ दैट टाइम ऑफ एम्पायर, पूछा बाबा जी क्या बना रहे हैं? हजरत बहलूल मजजूब ने कहा जन्नत में घर बना रहा हूं। ये जस्ट एक हिकायत है, हिकायत समझाने के लिए। पूछा बेचते भी हैं? तो फरमाया बेटा हाँ बेचता भी हूं। पूछा कितने का एक घर बेचते हैं? फरमाया 10 दिरहम का। जुबैदा खातून ने 10 दिरहम निकाले, हजरत बहलूल मजजूब को दिए। उसने 10 दिरहम उठा के दरिया में फेंक दिए। उस जमाने का अल्लाह वाला था ना, आज के जमाने का अल्लाह वाला होता तो जेब में डालता। आज के जमाने का अल्लाह वाला कहां डालता बोलिए? अपनी जेब भरता। और उनकी जेब में भरते कौन है? हाथ उठा उठाए ना, कौन भरते हैं? हाथ उठा के बताएं, सच बोलें, आप ही भरते हैं ना। और ये जेबें भरने वालों ने अकीदे का बेड़ा गर्क कर रखा है, अपने पेट के लिए, अपने मफाद के लिए मसलक को बदनाम कर रखा है और नस्लों को जाहिल बना रखा है, जिसकी वजह से अकीदे बर्बाद हो रहे हैं। वो सच्चा अल्लाह वाला था, फेंक दिए पैसे और एक घर गिरा दिया। फरमाया जाओ बेटे, जन्नत में घर हो गया। वापस आ गए। अब हारून और रशीद बीवी का मजाक करता रहा, बग्गी में बैठे वो छेड़ता रहा। उसने कहा ले इससे जन्नत में घर मिलते हैं, 10 दिरहम भी गए, किसी गरीब को देते तो एक वक्त का खाना ही खा लेता। उसने दरिया में फेंक दिए, ना गरीब के काम आए और उसके घर बनाने से जन्नत में थोड़ा घर मिल जाता है। जुबैदा खातून ने कहा कि चलो कोई तुमसे थोड़ा जेब खर्च लिया हुआ था, मेरे अपने पैसे दे दिए, क्या हो गया? घर पहुंचे, रात को सोए, हारून और रशीद ने ख्वाब देखा। हारून और रशीद ने ख्वाब में देखा कि वो जन्नत में खड़ा है और आंखों के सामने महल है आलीशान, और महल पे लिखा है जुबैदा खातून का महल, बई तो जुबैदा, जुबैदा खातून का महल। वो अंदर दाखिल होने लगा, हो ये मेरी बीवी का महल है, पैलेस, मेरी बीवी का पैलेस है। जाने लगा, फरिश्तों ने पकड़ लिया, वो कितने चले आओ तू, इतने रुक जा, वो मेरी बीवी का महल है, मेरी बीवी का घर है। उन्हें कहा ओए पाकिस्तान नहीं, ये बीवी का तेरा नहीं है, ये जेड़ा अमल करेगा उसे नहीं मिलेगा, जेड़ा कमाते ले आएगा उसे नहीं मिलेगा, ये नहीं कि बीवी देते तुम भी कब्जा कर लवे थे। वो फरिश्तों ने जो उसको पीछे धक्का दिया, उसकी आंख खुल गई, सब ख्वाब था। आंख खुलते उसने जाके बीवी को उठाया, जुबैदा चलो उसी कल वाले बाबे के पास, बाबे के पास चलो। दोनों चल पड़े। अब आगे जुबैदा खातून अब हंसती जा रही है, क्योंकि कल छेड़ता था ना। आगे आगे सुल्तान हारून और रशीद है, हजरत बहलूल दाना के पास पहुंचे। अब हारून और रशीद पूछता है बाबा जी क्या बना रहे हैं? फरमाया बेटे वही जन्नत में घर बना रहा हूं। बेचते हैं? हाँ बेचता हूं। कितने का बेचते हैं? तो बहलूल मजजूब ने कहा बेटे 10,000 दीनार का एक बेचता हूं। क्या? 10,000 दीनार का एक घर बेचता हूं। वो कहने लगा अन्नी पै गई है, कल 10 दिरहम, आज 10,000 दीनार, ये तो पाकिस्तान नालों भी कम पड़ गया महंगाई का, ये क्या हुआ? तो हजरत बहलूल मजजूब कहने लगे मुस्कराकर, कल वाले गाहक बिन देखे ले गए थे, आज वाले गाहक रात नजारा करके आए हैं।
आज वाले ग्राहक रात को देख कर आए हैं, तो देखने के बाद कीमत बदल गई है। कल के ग्राहक का सौदा बिन देखे था सस्ता था, तो लोगों बिन देखे सौदे कर लो, बिन देखे सौदे कर लो। जब नजर आ जाएगी आखरत, फिर वहां का सौदा सस्ता नहीं रहेगा, बड़ा महंगा हो जाएगा। बिन देखे हालात को बदल लो। तो बता रहा था आकर इस्लाम ने फरमाया, वो जो बिन देखे मोहब्बत करेंगे मुझसे, मेरे बाद के जमानों में आने वाले उम्मती, उनका ईमान अजब व इलैया ईमानन है। अब मैंने आपको कहा था मुबारकबादी की बात, अब उस पर आ रहा हूं जो आपको मुबारक भेजी है मेरे आका ने। अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं एक हदीस, इमाम अहमद बिन हम्बल ने रिवायत किया, आका अलैहिस्सलाम सहाबा कराम से मुखातिब हैं, सहाबा कराम से फरमाया, वदित तो अन्नी लकी तो इखवानी, सहाबा कराम से कह रहे हैं, ऐ सहाबियों मेरी ख्वाहिश है काश मैं अपने भाइयों से मुलाकात कर लूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरी ख्वाहिश है काश मैं अपने भाइयों से मिलूँ, अपने भाइयों को देखूँ, उनसे मुलाकात करूँ। फ़काल असाबुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अव लैसा नहनु इख्वानिक, या रसूल अल्लाह क्या हम आपके भाई नहीं हैं, हर वक्त आपके लिए कुर्बानियाँ देते हैं, आपके लिए जीते मरते हैं, क्या हम आपके भाई नहीं हैं। अव लैसा नहनु इख्वानक, आकर सलाम ने फरमाया, ला अंतुम असहाबी, तुम मेरे सहाबी हो, वलाकिन इख्वानी अल्लज़ीना आमनू बी वलम यरौनी, मेरे भाई वो होंगे जो मेरी उम्मत के आखिरी जमाने में आएंगे, मुझसे मोहब्बत करेंगे मगर मुझे देखा नहीं होगा। और अब वो बात जो मैंने मुबारकबाद की कही थी, मेरे आका ने फरमाया, हजरत अबू उमामा रजी अल्लाह तआला ने रिवायत करते हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल ने हदीस की तखरीज की, फरमाया, अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काल, तूबा लिमन रानी, मुबारक हो उसे जिसने मुझे तक लिया। आका ने फरमाया, मुबारक हो उसे जिसने मुझे देख लिया, और फरमाया, व तूबा सब मर्रातिन लम यरानी वामन अभी, और सात मरतबा मुबारक हो मुझ मेरे उन उम्मतियों को जो बाद के जमानों में आएंगे, मुझे देखा नहीं होगा मगर मेरे आशिक होंगे। फरमाया एक बार मुबारक हो उन्हें जिन्होंने सर की आंखों से मुझे तक लिया, और सात मर्तबा मुबारक हो उन आशिकों को जिन्होंने मुझे देखा नहीं होगा मगर मुझसे प्यार करेंगे, मुझ पर ईमान लाएंगे, मेरा कहा मानेंगे। तो लोगों ये सात मुबारकें मेरे आका ने आपको भेजी, इन मुबारकों के बाद हुजूर की मोहब्बत पर कायम रहना, हुजूर की मोहब्बत पर दायम रहना, हुजूर की मोहब्बत को अपना ओढ़ना बिछोड़ा बना लो। और मोहब्बत नहीं होती जब तक हुजूर का जिक्र आए और दिल तड़प तड़प ना जाए, हुजूर की याद आए और आंखें भीग ना जाए, हुजूर के दीदार के लिए बंदा तड़पता ना फिरे। जिसका जीना मरना हुजूर के लिए हो वही हुजूर से मोहब्बत करने वाला है, और जिसकी जिंदगी की हर तरजीह मेरे आका की मुस्कराहट हो, जो हुजूर की एक मुस्कराहट के लिए सब कुछ करता फिरे कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए, हुजूर की मुस्कराहट चाहिए, इस ईमान पर रहो। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस ईमान की तारीफ की, इसको ईमान कहा। अब अगली बात जो सुन्नत के बाब में, सहाबा कराम का ईमान यही मोहब्बत वाला ईमान था, सहाबा कराम का अकीदा उनका अमल ये मोहब्बत और इश्क रसूल का अमल था, इश्क रसूल का अमल था। बाज़ लोग समझते हैं कि हुजूर से इश्क की बातें, इंतहा की इश्क की बातें ये सिर्फ आज घड़ ली गई हैं, और शायद सहाबा की जिंदगियों का रंग ऐसा नहीं था। आइए अब थोड़ा सा रंग सहाबा का दिखा दूं आपको, और वो सब बुखारी और मुस्लिम से, वो सब बुखारी और मुस्लिम की सहीहैन से। अब सहाबा कराम की मोहब्बत का भी थोड़ा सा रंग दिखा दूं क्या था। अकायद दुरुस्त करो,
आज यहां मसाजिद में पूरे साल के 12 महीने खिताब होता है, मगर खुदा की इज्जत की कसम मैं सारा साल देखता सुनता हूं हर मौजू पर खिताब होता है, मगर नहीं सुना किसने मेरे मुस्तफा के इश्क पर खिताब किया हो, हुजूर की मोहब्बत का पैगाम दिया हो नौजवान नस्ल को। अरे जालिमो, तुम जो कुछ दीन का सबक देते रहो, अगर इस उम्मत की नौजवान नस्ल के दिल में मोहब्बत मुस्तफा के चिराग बुझ गए तो तुम्हारा दीन क्या रह जाएगा, सब कुछ बर्बाद हो जाएगा। अल्लमू औलादकुम हुब्बा नबीयकुम, लोगो अगर ईमान जिंदा रखना है तो अपनी औलादों को अपने नबी की मोहब्बत का दर्स दो, अपनी औलादों को नबी से मोहब्बत करना सिखाओ, वो रसूल से मोहब्बत करें, उनके ईमान भी बच जाएंगे, नस्लों के ईमान बचेंगे। ये मोहब्बत का तरीका, ये मोहब्बत का मसलक, ये मोहब्बत का अकीदा, ये मोहब्बत का शियार, यही वतीरा सहाबा कराम था। अब हदीसें आप सुन लेंगे और ईमान से कहिए, ये बड़े बड़े इज्तिमा करते हैं, दीन का मैसेज देते हैं, इस्लाम की गैदरिंग्स करते हैं, मगर सारी जिंदगी इनमें से कोई एक हदीस भी किसी ने स्टेज पर सुनाई हो नौजवान नस्ल को? सहाबा कराम का तरीका क्या था? फैसला करना आपका काम है, मैं सही बुखारी मुस्लिम बता रहा हूं। अनस इब्न मालिक रिवायत करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम जब अलील थे आखिरी दिनों में, तो कमजोरी के बायस बाहर तशरीफ नहीं लाते थे। सैयदना सिद्दीक अकबर को हुक्म था कि वो जमात कराएं। सही बुखारी मुत्तफक अलैह, बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस, 7 मरतबा इमाम बुखारी ये हदीस लाए हैं सही बुखारी में, 7 मरतबा। उनका इश्क भी देखिए। अनस इब्न मालिक फरमाते हैं कि इन्ना अबा बकर कान युसल्ली लहुम फी वजह नबी लजी तुफी फी हत्ता इज़ा काना यौमुल इस्नैन व हुम सुफूफन फिस सलात फकाशफन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सितर अल हुजरा यंज़ुरु इलैना व हुवा क़ाइमुन कान वजहु वरकतु मुसहफिन थुम्मा तबस्समा यधकु फहममना अम नफ़तातना मिन अल फरह बि रुयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फनाका साबु बकरना अला के भाई लियासिल सफा वज़न्ना अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खारिजुन इलस सलात फअशारा इलैना अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अतिम्मु सलातकुम वारखस सित्र। ये हदीस का मजमून सुना दिया आपको, बुखारी मुस्लिम का। अबू बकर सिद्दीक जमात करा रहे हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, सहाबा कराम नमाज में सफ दर सफ खड़े हैं, जमात हो रही है और नमाज के दौरान सबकी आंखें सजदा गाहों पर हैं, नमाज जारी है। आका अलैहिस्सलाम ने इफाका महसूस किया, घर के दरवाजे का पर्दा हटाया और दरवाजे में खड़े होकर देखना चाहा कि मेरे गुलाम अबू बकर के पीछे किस तरह नमाज पढ़ रहे हैं। आके देखा, जमात का मंजर देखा, हुजूर खुश हुए, मुस्करा पड़े। सहाबा कराम कहते हैं खुदा की कसम हुजूर का मुस्कराता चेहरा यूं लगा जैसे कुरान खिल गया। फहममना अन नफ़तातना मिनल फरह बि रुयत नबी, और हमने इरादा कर लिया कि हुजूर का दीदार, 3 दिन हो गए थे हुजूर को देखा नहीं था, हुजूर के दीदार की खुशी में नमाजें तोड़ दें, हुजूर के दीदार की खुशी में नमाजें तोड़ दें, इरादा कर लिया। अब एक मिनट ज़रा रुक कर गौर कीजिए, आप में से जो लोग गए हैं मस्जिद नबी की ज़ियारत की है, रियाज़ुल जन्ना के मुकाम पर नमाज हो रही है, ये सामने किबला है, आप ज़रा रियाज़ुल जन्ना का नक्शा रखें। जब वहाँ खड़े होते हैं तो हुजूर की जाली मुबारक, आपका हुजरा मुबारक और दरवाज़ा जहाँ आका अलैहिस्सलाम खड़े थे पर्दा हटाकर, वो एक्सट्रीम लेफ्ट पर है, एक्सट्रीम लेफ्ट पर है, वहाँ मस्जिद की हद ख़त्म हो जाती है। उस एक्सट्रीम लेफ्ट पर पर्दा हटा के हुजूर अलैहिस्सलाम खड़े हैं, सहाबा कराम की आंखें सजदा गाहों पर हैं जैसे नमाज में हुक्म है। तो एक्सट्रीम लेफ्ट पर खड़े हुए दौरान नमाज सहाबा ने हुजूर का मुस्कराता हुआ चेहरा कैसे देख लिया? हुजूर का मुस्कराता हुआ चेहरा एक्सट्रीम लेफ्ट पर कैसे देख लिया? अब मैं आपको एक्सरसाइज कराता हूं, आप चेहरा मत मोड़ें, सीधा देखें, और आखिरी बाएं तरफ बैठे हुए आदमी का कुछ चेहरा नजर आ रहा है आपको? मैं आपसे पूछता हूं, आप देखें एंड राइट और लास्ट लेफ्ट का कोई चेहरा मुस्कराता नजर आ रहा है? पीछे भी बताइए,
चेहरा मोड़े बगैर कोई एक्सट्रीम लेफ्ट राइट पे नजर आता है? आपको कोई नजर आती है इस तरह? जब कोई आदमी चेहरा मोड़े बगैर एक्सट्रीम राइट और लेफ्ट के चेहरे को देख ही नहीं सकता, सहाबाए कराम ने दौरान नमाज कैसे देख लिया कि हुजूर मुस्करा रहे हैं और तबस्सुम फरमा रहे हैं? और कहते हैं कि हमने इरादा कर लिया हुजूर के दीदार की खुशी में नमाजें तोड़ दें। कैसे देख लिया? सिवाय इसके कोई और पॉसिबिलिटी है कि जब पर्दा हटा, उसकी आवाज आई, और शारहीन हदीस बयान करते हैं ये वजह भी है कि जब पर्दा हटा, आका अलैहिस्सलाम के चेहरे से नूर निकला और नूर से मस्जिद नबवी में शुआएं पड़ी और रोशन हो गई और पर्दे की आवाज आई और सहाबाए कराम समझ गए कि हुजूर बाहर दरवाजे पर आ गए हैं। जब ये समझ आ गई कि मेरे हमारे आका दरवाजे पर आ गए हैं, सहाबाए कराम को नमाजें भूल गईं, किबले के रुख भूल गए और सिमत काबा इधर थी, वो बेसाख्ता इश्क रसूल में उनके चेहरे मुड़ गए और हुजूर को तकने लग गए। नमाज पढ़ रहे थे और सब हुजूर को तकने लग गए। इमाम उधर खड़ा है, काबा उधर है और सब आशिकों के चेहरे इधर मुड़ गए हैं। ये नमाज हो रही है सहाबा की। आप तो सोचते हैं कि नमाज में ख्याल नहीं आना चाहिए अल्लाह के सिवा किसी और का। भाई ख्याल तो दूर की बात है, वो काबे की सिमत छोड़कर दीदार मुस्तफा में गर्क हो गए। और सही बुखारी और मुस्लिम के लफ्ज देखिए, वो कहते हैं फहमम ना अन नफ्तातिना मिन अलफरह बिरुयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इरादा कर लिया कि हुजूर के दीदार की खुशी में नमाजें तोड़ दें। नमाजें जो कजा हों फिर अदा हों, निगाहों की कजाएं कब अदा हों। नमाज होती रहेगी। आज हुजूर का मुखड़ा सामने है, जी भर के तक लेन दे। अब सहाबाए कराम का मसलक के मोहब्बत बता रहा हूं, सहाबाए कराम का मशरब इश्क बता रहा हूं। अरे मुसलमानों और नौजवान नस्लों से दीन का ये पहलू क्यों छुपा रखते हैं? ये हुजूर से ताल्लुक का ये गोशा क्यों मख्फी रखते हैं? अगर हुजूर के इश्क और मोहब्बत का बयान नहीं है तो ये दीन के सारे नारे उठा के जहन्नुम में फेंक दिए जाएंगे। खुदा ने आग लगानी है तुम्हारी दाढ़ियों को, तुम्हारी दाढ़ियों को आग लगाए खुदा, तुम्हारे जुब्बे कुब्बों को आग लगाएगा, तुम्हारे अमाल को दोजख में फेंकेगा जब देखेगा कि इसके दिल मेरे महबूब की मोहब्बत से खाली है, कहीं बाढ़ में जाए तुम्हारे अमल, तुम्हारी तबलीगें। अरे सहाबा का नाम लेने वालों, अगर सहाबा के सच्चे गुलाम हो तो सहाबा के मशरब पे चलो, सहाबा के तरीक पे चलो, जो नमाज के दौरान भी मुस्तफा का इश्क नहीं छोड़ते और काबा छोड़ देते हैं पर हुजूर का मुखड़ा नहीं छोड़ते। और ये तो मुक्तदियों का हाल था सहाबा का। अब जरा इमाम का हाल भी सुन लें। सैयदना सिद्दीक अकबर, उन्होंने देखा कि हुजूर आ रहे हैं बाहर, उन्होंने मुसल्ला छोड़ दिया। अब मुझे पूरे कुरान में बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, समझ लें मेरी बातें, कुछ पल्ले बांध लें पक्की करके। पूरे कुरान में और हदीस के पूरे लिटरेचर में, कुल हदीस की किताबों में, लाखों हदीस में, शायद अल्लाह की तौफीक से मैंने अब तक जो हदीस का काम किया है कमोबेश 3 से 4 लाख हदीस मेरी नजर से गुजर चुकी है। अल्हम्दुलिल्लाह अला ज़ालिक, तहदीस नेमत है। 3 से 4 लाख हदीस अल्हम्दुलिल्लाह ताला, मैं इन गुनागार आंखों से शरफ हुआ कि हदीसों को पढ़ चुका। मैंने लाखों हदीस के जखीरे में, और अगर किसी और ने देखा हो तो मुझे बता दे, मैं अपना मशरब तब्दील कर लूंगा। पूरे हदीस के लिटरेचर में कहीं आका अलैहिस्सलाम ने किसी एक मर्तबा भी फरमाया हो अगर मैं बाहर निकल आऊं तो मुसल्ला छोड़ दो, मेरे लिए मुसल्ला खाली कर दो, कभी फरमाया हो। तो हुजूर ने तो हुक्म ही नहीं दिया, तो अबू बकर सिद्दीक किसके हुक्म पर मुसल्ला छोड़ रहे थे? हुजूर ने तो फरमाया ही नहीं, ना कुरान में हुक्म, ना हदीस में हुक्म, ना कुरान में। कुरान और हदीस का चर्चा करने वालों और कुरान और हदीस का जाली शोर मचाने वालों, ये कुरान और हदीस के सिवा नहीं मानते। कुरान और हदीस में तो ये है जो तुम्हें बता रहा हूं, एक हदीस नहीं जिसमें आकर इस्लाम ने फरमाया हो अगर तुम नमाज पढ़ रहे हो मैं आ जाऊं तो मुसल्ला छोड़ देना।
حکم ہی نہیں ہے نہ خدا کا نہ رسول کا. ابو بکر صدیق نے کس کے حکم کی تابعداری کی؟ قرآن حدیث کا حکم نہیں تھا تو کس کا حکم تھا؟ حکم عشق تھا. حکم بولیے حکم عشق تھا. یہ میلاد مصطفیٰ ہے. یہ پیغام دینا حضور کے عشق کا محبت کا اور مردہ دلوں کو حضور کی محبت سے پھر زندہ کرنا, مردہ روحوں کو عشق مصطفیٰ کی آگ لگا کر پھر زندہ کرنا, اس کو میلاد مصطفیٰ کہتے ہیں. یہ ایک ٹرم ہے, ایک نام ہے, ایک بہانہ ہے حضور کے عشق کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرنے کا اور یار کا تذکرہ چھیڑنے کا, یار کی باتیں کرنے کا, یار کی داستان چھیڑنے کا. اے ملا نہیں کہیں کار دے, اے ملا نہیں کہیں کار دے, شیوے نجانن یار دے. جنہیں یار کے شیوے نہیں آتے وہ ملے کسی کام کے نہیں ہیں. آیا اے ملا, اے ملے نہیں کہیں کار دے, کیوں؟ شیوے نجانن یار دے. یار کا عشق جن کے پاس نہیں ان کا کچھ بھی قبول نہیں. صحابہ کا مشرب یہ, جب حضور نے دیکھا ابو بکر صدیق نے مصلی چھوڑ دیا تو آپ نے اشارہ فرمایا ابو بکر نہیں جاری رکھ, اتمو صلاتکم. اب صحابہ کے رخ پھر گئے, ابو بکر صدیق نے مصلی چھوڑ دیا. اب چاہیے تھا نا کہ آقا علیہ السلام فرماتے تمہاری نمازیں ٹوٹ گئیں دوبارہ پڑھو, چاہیے تھا فرماتے دوبارہ پڑھو, نہیں فرمایا. فرمایا ان اتمو صلاتکم, چہرے بے شک مڑ گئے پر غیر کی طرف تو نہیں مڑے نا, میری طرف مڑے ہیں. نمازیں قائم ہیں, ان اتمو پوری کر لو, جاری رکھو پوری کر لو. اگر غیر کی طرف مڑے ہوتے چہرے تو نمازیں ٹوٹ جاتی, حضور کی طرف مڑے فرمایا نمازیں پوری کر لو. اسی طرح آگے آئیے, یہ بھی حدیث ہے بخاری اور مسلم کی. سعد سہل بن سعد سائدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں. آقا علیہ السلام تشریف لے گئے, قبیلہ بنو عمر بن عوف کا ایک جھگڑا تھا, مصالحت کروانے کے لیے آربیٹریشن کے لیے تشریف لے گئے. آربیٹریشن کے لیے نماز کا وقت ہو گیا عصر کا, صحابہ کرام نے عرض کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جماعت کرائے, نماز شروع ہو گئی. نماز جاری تھی دوران میں آقا علیہ السلام آ گئے, دوران نماز آقا علیہ السلام آ گئے. اب اگلا سوال پھر ذہن میں رکھ لیں, حکم یہ ہے اگر نماز جاری ہے اور کوئی آ جائے تو آخری صف میں جہاں جگہ ملے وہیں جوائن کرے, اتنا مسئلہ آپ جانتے ہیں یا نہیں؟ ہاتھ اٹھائیں پیچھے تک, جانتے ہیں یہ مسئلہ؟ کیا یہ اجازت ہے اگر کوئی بعد میں پہنچے تو صفوں کو چیرتا ہوا اندر سے گزر کے لوگوں کو ہٹا ہٹا کر پہلی صف میں جا کھڑا ہو؟ کیا یہ طریقہ ہے شریعت کا؟ ہاتھ سے بتائیں, ہے نہیں ہے. حکم تو یہ ہے, حکم تو یہ, مگر یہ ہر ایک کے لیے ہے, مصطفیٰ کے لیے نہیں ہے. اس لیے کہ اگر دوسرا آدمی صفوں کو چیر کر گزرے گا تو لوگوں کا دھیان اس کی طرف جائے گا, اس لیے جب آؤ تو پیچھے جو آخری صف پہ جگہ ملے جوائن کر لو. آقا علیہ السلام آئے تو چاہیے تھا نا کہ آخری صف کو جوائن کر لیتے, ایسا نہیں کیا. بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث, متفق علیہ, آقا علیہ السلام نے صفوں کو چیرنا شروع کر دیا, صفوں کو چیرنا شروع کر دیا, کراس کر کے لوگوں کو ہٹاتے ہوئے صفوں کے اندر سے گزر کے آگے پہلی صف تک پہنچ گئے. اب جب صحابہ کرام نے دیکھا کہ آقا علیہ السلام گزر رہے ہیں, انہوں نے ابو بکر صدیق کو بھی اطلاع کرنا چاہیے کہ ابو بکر حضور آ گئے ہیں. ہائے ہائے ہائے, کہ یہ نا حضور آ گئے ہیں. کیا کہیں نا سر سے, کہیں ادھر آئیں حضور, ادھر ہی کہیں حضور آ گئے ہیں, کہیں کہیں سب کہیں. بس بھائی,
اب صحابہ کرام نے چاہا سیدنا ابوبکر صدیق کو بتانا کہ حضور آ گئے ہیں، اب کیا کریں؟ نماز پڑھ رہے تھے، بول نہیں سکتے، کیا نماز بول نہیں سکتے، آقا صفوں کو چیر کے گزر رہے ہیں، تو صحابہ نے کیا کیا؟ تالیاں بجانی شروع کر دی، نماز میں تالیاں بج رہی ہیں۔ کبھی ایسا قصہ بھی کبھی سنا دیکھا؟ نماز میں تالیاں بج رہی ہیں۔ بولیے بولیے، میں آپ کو بخاری مسلم میں نماز میں تالیاں بجانا دکھا رہا ہوں، کسی اور کے لیے نہیں جائز، ایک مصطفیٰ کے لیے جائز۔ نماز میں تالیاں بجا رہے ہیں ایسے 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 ایسے۔ اب حدیث کے لفظ ہیں، والناس فی الصلاۃ فتخلص حتی وقف فی الصف فصفق الناس، صحابہ کرام تالیاں بجانے لگے، وکان ابو بکر لا یلتفت بصلاته، جب انہوں نے تالیاں بجائیں تو سیدنا صدیق اکبر ایسے غرق تھے نماز میں، مست تھے کہ تالیوں کو سنا ہی نہیں انہوں نے، وہ نماز میں مست پڑھاتے رہے پڑھاتے رہے۔ جب انہوں نے دیکھا کہ سیدنا صدیق اکبر نے سنا ہی نہیں، فلما اکثر الناس التصفیق، انہوں نے تالیاں اور زور سے شروع کر دی، اور زور سے شروع کر دی تالیاں نماز میں۔ فلما اکثر الناس التصفیق، جب انہوں نے تالیاں زور زور سے بچائیں، التفاتا، تو صدیق اکبر نے مڑ کے دیکھا نماز میں، وہ کی ہو گیا؟ اللہ کو سمجھ میں آئی، یہ نماز ہو رہی ہے صحابہ کی، یہ نماز ہو رہی ہے صحابہ کی۔ ارے تم کیا جانو عشق والوں کا شیوا کیا ہے، تم کیا جانو صحابہ کا مسلک کیا تھا، تم کیا جانو صحابہ کا مشرب کیا تھا۔ میں جو پوری دنیا میں حضور کے عشق کے ہوکے دیتا ہوں اور حضور کے عشق کے نغمے گاتا ہوں اور ساری دنیا کے لوگوں کے دلوں میں عشق مصطفیٰ کی آگ جلاتا ہوں، میں کوئی دیوانہ ہوں قرآن و سنت کے خلاف کرتا ہوں؟ ارے میں نے زندگی بھر صحابہ کا مشرب دیکھا ہے، اسی ریت کو جلاتا ہوں، اسی ریت کو چلاتا ہوں۔ اور میرا مشن زندگی کا، میرے جینے کا مقصد یہ ہے کہ عشق مصطفیٰ کے ترانے اتنے بجے کہ گھر گھر میں شہنائیاں ہو مصطفیٰ کے عشق کی، محبت کی۔ اور یہ نوجوان نسل جنہیں لا علمی اور جہالت کی وجہ سے، جس میں والدین کا بھی قصور ہے، والدین کا قصور ہے، ہمارے علماء کا ہے، خطباء کا ہے، ہم سب کا ہے، جو بہکا دیے گئے اور عشق اور محبت کی داستانیں مصطفیٰ سے کٹ گئے، میں چاہتا ہوں پلٹ کر پھر وہ حضور کی محبت کے مرکز پہ آ جائیں۔ تو حدیث کے لفظ ہیں، جب صحابہ نے تالیوں کی حد کر دی، زور زور سے تالیاں بجا لیں، تو التفاتا، میں بخاری مسلم کے لفظ بول رہا ہوں، تب صدیق اکبر نے پیچھے مڑ کے دیکھا، پوچھا خیر ہے، کیا ہو گیا؟ جب مڑ کے دیکھا تو فرا رسول اللہ، جب مڑ کے دیکھا تو سامنے میرے آقا کھڑے تھے، حضور کھڑے تھے۔ جب آقا کو دیکھ لیا تو مصلی چھوڑ کر پیچھے دوڑے۔ یہ سارا منظر میں کسی غزوہ کا، میدان جنگ کا، گلی کوچے کا نہیں بتا رہا، یہ نماز با جماعت کے اندر کا منظر بتا رہا۔ آپ اور ہم کن نمازوں کو لیے پڑھتے ہیں؟ مڑ کے دیکھا مصلی چھوڑ کے ہٹنے لگے، فاشار الیہ رسول اللہ ان امکث مکانک، حضور نے روکا، اشارہ کیا، ابو بکر مصلی نہ چھوڑ، نماز جاری رکھ، حکم دیا ان امکث مکانک، مصلی نہ چھوڑ، ابو بکر نماز کو جاری رکھ۔ ورافع ابو بکر یدی فحمد اللہ علی ما امرہ رسول اللہ من ذلک، آپ نے ہاتھ اٹھائے، میرے مولا تیرا شکر ہے، تیرے محبوب نے مجھے اس قابل سمجھا، تیرا شکر ہے، تیرے محبوب نے مجھے اس، یہ شکر ادا کر کے پھر مصلی چھوڑ دیا۔ ثم استاخر ابو بکر حتی استوى فی الصف، حضور کا حکم تھا نہ چھوڑ، پھر چھوڑ دیا مصلی، جا کے پچھلی صف میں کھڑے ہو گئے۔ اب ایک لمحہ ایسا آیا کہ نماز با جماعت تھی، امام کوئی نہیں تھا، امام نہیں تھا، امام مصلی چھوڑ کے پیچھے آ گیا ہے،
जब आके सलाम ने देखा अबू बकर फिर पीछे आ गया, आप आगे बढ़े और वतकद्दम रसूलुल्लाह, आगे बढ़े और आपने नमाज मुकम्मल कराई, आधी एक इमाम ने कराई थी आधी दूसरे ने कराई। वो को मैदान जंग नहीं था, सलातुल खौफ नहीं थी, सलातुल इश्क थी। सलातुल खौफ नहीं थी एक रकत एक पढ़ा ले एक पढ़ा ले, नहीं, ये सलातुल इश्क थी, आशिकों की नमाज थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब सलाम फेर चुके हुजूर ने नमाज पढ़ा ली और सलाम फेर के मुतवज्जे हुए तो सहाबा कराम से खिताब किया और सबसे पहले पूछा, या अबा बकरिन मा माना आका अन तस्बुत इज़ अमरतुक, ए अबू बकर सबसे पहले तो आप बताएं जब मैंने हुक्म दिया था कि मुसल्ला ना छोड़ो और अपनी जगह कायम रहो तो मेरे हुक्म के बावजूद आपने मुसल्ला क्यों छोड़ दिया, क्यों पीछे हटाए? ये सवाल था मेरे आका का। अब आशिक का जवाब भी सुन लें। फ़काल अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला, सैयदना अबू बकर सिद्दीक हाथ जोड़ के खड़े हो गए, हुज़ूर माफ़ कर दें, लेकिन वजह ये, मा कान अल इब्न अबी कुहाफ़ा अन युसल्लिया बैन यदै रसूलिल्लाह, आपका हुक्म सर आँखों पर, मगर अबू कुहाफ़ा के बेटे की, हाय हाय हाय, अदब देखिए। अब ये नहीं कहा कि अबू बकर की क्या मजाल, अपना नाम मिटा दिया, अपना नाम मिटा दिया, कहा अबू कुहाफा के बेटे की क्या मजाल, हुजूर आप पीछे खड़े हों और वो मुसल्ले पर रहे, वो नमाज कैसी जिसमें पुश्त मुस्तफा की तरफ हो जाए? आपका हुक्म बजा मगर अदब ने इजाजत नहीं दी मेरे आका, अदब ने इजाजत नहीं दी, मुसल्ला छोड़ के पीछे आ गया। तो आका अलैहि सलाम ने उनकी दलील कबूल कर ली। अब बोलिए, नमाज बढ़ गई या अदब बढ़ गया? नमाज बढ़ गई या इश्क बढ़ गया? इश्कबाजी ले गया। फिर आकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहाबा कराम ने जिन्होंने तालियां बजाई थी, हर एक किसी ने ऐसे बजाई होंगी, किसी ने ऐसे बजाई होंगी, फिर आकर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुनो, आइंदा कभी ऐसा मामला पेश आ जाए तो तालियां बजाना औरतों का काम है, औरतें हों तो नमाज में उल्टे हाथ उल्टे ऐसे तस्फीक करें, और अगर तुम मर्द हो तो तस्बीह करो, तुम कहो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मतलब ये हुआ कि सहाबा कराम को समझा दिया, आइंदा फिर मैं कभी आऊं ऐसा मौका आ जाए तो मुसल्ले पर खड़े ना रहने देना, अदब करना, मगर सुभान अल्लाह का शोर मचाना ताकि मुसल्ला छोड़ के हटाए। आका ने अप्रूव कर दिया ये मशरब इश्क, अप्रूव कर दिया ये कहकर कि आइंदा ऐसा मामला हो औरतें तालियां बजाएं उल्टे हाथ, मर्द सुभान अल्लाह का शोर मचाएं। फिर सही बुखारी में, मैं सहाबा का तरीके मोहब्बत बता रहा हूं। फिर हजरत मिसवर बिन मखरमा रिवायत करते हैं, हुदैबिया का मंजर बयान करते हैं, 6 हिजरी का हुदैबिया का, वो बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम, उन्होंने एक अपना एलची भेजा था कुफार मक्का ने कि जाके देखाओ आका अलैहिस्सलाम को। अब उनका एलची वापस जाके जवाब देता है, उर्वा वापस जाके जवाब देता है और जवाब देता है और वो कहता है कि खुदा की कसम इन सहाबा पर हमला ना करना, मैंने इन जैसा आशिक जिंदगी में कोई नहीं देखा। सही बुखारी की हदीस है, हदीस सही। वो कहते हैं वल्लाहि, लफ्ज़ सुनिए, ऐ कौमी वल्लाहि लकद वफ़्तु अलल मुलूक वफ़्तु अला कैसर व किसरा व नजाशिया वल्लाहि इन रईतु मलिकन कत तो युअज़्ज़िमुहु असहाबुहु मा युअज़्ज़िमु असहाबु मुहम्मदिन मुहम्मदा। खुदा की कसम मैं कैसर रूम के दरबार में भी गया हूँ और देखा है वहाँ के लोग कैसर रूम बादशाह का अदब कितना करते हैं। मैं किसरा ईरान के दरबार में भी जाके देखा है कि ईरानी लोग अपने बादशाह किसरा का अदब कैसे करते हैं। मैं हबशा नजाशी के दरबार में भी गया हूँ, देखा उसका अदब कैसे होता है। वो कहते हैं खुदा की कसम मैंने कायनात में किसी बादशाह और शहनशाह का इतना अदब होते नहीं देखा जितना सहाबा-ए-कराम मोहम्मद मुस्तफा का अदब करते हैं।
اب آج حضور کے اس کمال درج ادب کو شخصیت پرستی سمجھا جاتا ہے, اس کو شرک سمجھا جاتا ہے. ندانو خدا کا خوف کرو, اگر یہ شرک ہے تو محبت سے خالی توحید کا نعرہ لے کے جاؤ گے, رب کائنات اس کے سمیت تمہیں دوزخ میں پھینک دے گا. کہے گا کیسی توحید لائے ہو, یہ توحید ہی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں خدا کی قسم کسی دربار میں کسی شہنشاہ کی وہ عزت و تکریم نہیں جو محمد مصطفیٰ کی ہے. کیسے؟ وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا, واللہ ان تنخم نخامتا الا وقعت فی کف رجل منہم فدلک بها وجهه وجلده واذا امرهم ابتدروا امره واذا تودع قادوا یقتتلون علیہ واذا تکلم خفضوا اصواتهم عنده وما يهدون الیہ النظر تعظیما له. اس نے کہا میں نے خدا کی قسم دیکھا جب وہ لعاب دہن تھوک مبارک پھینکتے ہیں, صحابہ کرام دوڑ کر حضور کی تھوک مبارک اٹھا کر اپنے چہروں پر مل لیتے ہیں, وضو کرتے ہیں تو قطرے اٹھا کر ایک دوسرے پر جھپٹتے ہیں اور اپنے جسموں پر مل لیتے ہیں, ان کو دیکھتے ہیں نگاہیں نیچی کر لیتے ہیں, وہ بولتے ہیں آوازیں پست کر لیتے ہیں. اب میرا سوال ہے کوئی ایک حدیث دکھا دیں, قرآن کی آیت دکھا دیں, ایک حدیث دکھا دیں جس میں آقا علیہ السلام نے حکم دیا ہو کہ اگر میں تھوکوں لعاب دہن پھینکوں تو اٹھا کے چہرے پر مل لینا. صحابہ کرام یہ عمل کس کے حکم کے تحت کر رہے تھے؟ میرا سوال یہ ہے. واز دیر اینی کمانڈمنٹ ان ہولی قرآن ریگارڈنگ سپلٹنگ؟ اف آئی سپلٹ اینی ویئر سو یو آر سپوز ٹو پک اٹ اپ اینڈ رب آن یور فیسز اینڈ آن یور باڈی اینڈ ایوری سنگل ڈراپ آف مائی وضو ڈونٹ لیٹ فال اٹ ڈاؤن, یو آر سپوز ٹو پک اٹ اینڈ رب آن یور فیس آن یور باڈی. Is there any Quranic commandment? Is there any hadith whereby Holy Prophet ﷺ commanded his companions to do so? The question is where the companions had got this kind of practice? What was the basis and foundation of this sunnah? On the basis of which evidence they are rubbing the spit of Holy Prophet on their faces? On the basis of which evidence and commandment they were rubbing the drops of his wuzu on their body? So why were they doing so? What was the motivating factor behind that? Which was the Quranic commandment motivating to that? What was the hadith of Holy Prophet asking them to do that? You will never be able to find any kind of Quranic commandment except there was a commandment, and that was the commandment of love, commandment of ishq, commandment of reverence and nothing else. یہ عشق ان سے کرا رہا تھا, یہ محبت کرا رہی تھی کہ وضو کے ایک ایک قطرے کو اٹھا کے مل رہے تھے, لعاب دہن کے چھوٹی چھوٹی تری کو چہرے مل رہے تھے صحابہ کرام. اور پھر صحابہ کہتے ہیں, انس ابن مالک کہتے ہیں, لقد رأیتو, یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث ہے, رسول اللہ والحلاق یہلکہ وعطاف بہ اصحابہ فما یریدون ان تقع شجرہ شعرات الا فی ید رجل. آقا علیہ السلام ہیئر کٹنگ کروا رہے تھے, ہیئر کٹ, حلاق ہیئر ڈریسر آقا علیہ السلام کے بال مبارک کاٹ رہا ہے اور صحابہ کرام اس کے ارد گرد طواف کر رہے ہیں اور ایک بال مبارک حضور کا نہیں گرتا. صحابہ کرام دوڑ کے اس کو اٹھا لیتے ہیں, کوئی اپنی ٹوپی میں سجا رہا ہے, کوئی جیب میں رکھ رہا ہے, کوئی مرتے دم تک میت میں کفن کے ساتھ لے جا رہا ہے. آقا علیہ السلام نے حکم دیا تھا کہ ایسا کرو. وچ واز دا بیسز ان حدیث اینڈ قرآن کمانڈمنٹس ٹو ڈو دس کائنڈ آف ایکٹ؟ ویئر ڈڈ دے گیٹ دس بیسز فرام؟ واز دیر اینی قرآن کمانڈمنٹ فار دس پرفارمنس آف دس کائنڈ آف ایکٹ؟ واز ہولی ڈڈ ہولی پروفیٹ کمانڈ دیم ٹو بہیو ان دس وے ود ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ایز دے ور بہیونگ؟ There was no Quranic commandment in this context. There was not a single hadith of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam so that they were supposed to do these kind of activities for Holy Prophet in their love and reverence except the commandment of ishq and muhabbah and love.
Whenever the companion used to come to see Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in the form of a delegate, they used to kiss the hands and feet of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. This is hadith sahih in Sunan Abi Daud. And Imam Bukhari has fixed a full a chapter in Al Adab Al Mufrad on kissing of hands and feet. Kissings of hand and feet. Imam Bukhari has fixed a chapter. And Sunan Abi Daud says, Abdullah ibn Umar reports, and Zare radiallahu ta'ala anhu reports, Kana fi wafdi Abdul Qais, Kala lamma qadimna al Madina, Fajalna natabadaru min rawahilina, Fanuqabbilu yada Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam varijlayhi. To Siyaba kaam de sefa, Nuqabbilu yada Rasulillah varijlayhi. Hum wafd ki surat mein aaye, daure, सवारियों को रोका, हुजूर के हाथ चूमने लगे और गिरकर कदम चूमने लगे। सहाबाए कराम हुजूर के कदम चूमते थे, किसी ने नहीं कहा कि सजदे कर रहे हो। यह तौहीद तुम्हारी आज समझ में आ गई? यह तौहीद सहाबा को नहीं आती थी? यह तौहीद मुस्तफा को नहीं आती थी? अबू बकर उमर उस्मान और अली को नहीं आती थी? जो हुजूर के हाथ भी चूमते, हुजूर के कदमैन भी चूमते थे। यह उनका तरीका मोहब्बत था। सुनन अबी दाऊद में हदीस है और इमाम बुखारी ने अल अदब अल मुफरद में रिवायत की और अब्दुल्ला बिन उमर रिवायत करते हैं, फदनौना यानी मिनन नबी फकबलना यदहु। हम सहाबा आगे बढ़े और आका अलैहिस्सलाम के दस्त मुबारक चूमने लगे। यानी यह शेवा मोहब्बत था सहाबा का। सैयदना फारूक आजम, इट इज रिपोर्टेड इन सही बुखारी, he is performing tawaf of Kaaba and he stood in front of Hajar Aswad, the black stone. He wanted to kiss it, and before he kissed it, he uttered a few words to black stone. He said, wallah, I swear by God, O black stone, if I had not seen the lips of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam touching you, by God, I would have never kissed you. I am kissing you just for the sake of the kissing of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Farooq Azam ne kaha, a'lamu annaka hajarun la tanfa'u wa la tadurru walaula wallahi ma qabbaltuka abada laula ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk. Khuda ki qasam, agar maine huzur ko na dekha hota ke tumhe chuma hai, tum patthar ho, मैं तुम्हें काहे को चूमता। अब एक इंपॉर्टेंट नुक्ता है, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, और वो ये, हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया हजर अस्वद को चूमो। आप सब जाते हैं हज पर उमरे पर, ईमानदारी से कसम खा के कहिए, कोई इस नियत से चूमता है कि हुजूर के लब लगे थे? नहीं। हर कोई इस नियत से चूमता है कि इसके चूमने से गुनाह माफ होते हैं। हाथ उठाएं जो इस नियत से चूमता है कि हजर अस्वद चूमने से गुनाह माफ होते, यही है कि नहीं? नियत गुनाह माफ होते। वो चूम चूम कर उसने गुनाह जज्ब कर लिए, काला हो गया, गुनाह माफ होते। हर कोई अपने लालच को चूमता है कि इसके चूमने से गुनाह माफ होते हैं। फारूक आजम फरमा रहे हजर अस्वद, मुझे कोई लालच नहीं, गुनाह माफ हो भले ना हो इसलिए नहीं चूमता, सिर्फ इसलिए चूमता हूं कि मुस्तफा के लब लगे हैं तुझको, हुजूर के लब लगे हैं। ही हैज किस्ड यू, माई बिलवड हैज किस्ड यू, दैट्स वाई आई एम किसिंग यू, दैट्स इट। सैयदना उस्मान गनी, हुदैबिया के दिन आका अलैहिस्सलाम ने भेजा कि उस्मान जाकर मुज़ाकरात करो कुफ्फार मक्का के साथ, एंड ही इज बिजी देयर इन डायलॉग। जब डायलॉग फिनिश हो गए, मुज़ाकरात खत्म हो गए, कुफ्फार ने कहा कि उस्मान हुजूर को इजाजत नहीं इस साल काबे का तवाफ करने की, उमरा करने की, आप चूंकि काबे के सेहन में खड़े हैं, काबे के सेहन में आपको इजाजत है तवाफ कर लें। अब मुझे बताइए, कहीं कुरान में और हदीस में यह है कि काबे के सेहन में आप पहुंचे हों और 6 साल के बाद आए थे? कितने साल बाद? जब से हिजरत की इजाजत नहीं मिली, 6 साल के बाद काबा देखा था, काबतुल्लाह।
उन्होंने कहा हुजूर नहीं आ सकते। फिर सुलहनामा हुदैबिया हुआ, आप जानते हैं, उस्मान गनी को कहा गया, कुफार मक्का कह रहे हैं आपको इजाज़त है आप तवाफ कर लें काबे का। उस्मान गनी जवाब देते हैं तुमने हमारी मोहब्बत का हाल नहीं देखा, तुम समझते हो कि मैं मुस्तफ़ा के बग़ैर इस काबे का तवाफ़ कर लूँगा, वल्लाह मातूफ़ बही हत्ता यतूफ़ बही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा की कसम जब तक मेरा यार तवाफ़ नहीं करेगा मैं तवाफ़ानु की करना, मैं चकरानु की करना, वो काबिया मैं तेरे चकरानु की करना जो यार नाल ना हुए। हुजूर नहीं होंगे तो मैं तवाफ़ नहीं करूँगा। सीरना उस्मान गनी काबे के सहन में काबे के सामने थे, तवाफ़ किए बग़ैर वापस मुड़ाए। बोलिए ये मसला शरीयत में है कहीं कुरान और हदीस में, या हुजूर अलैहिस्सलाम ने कह के भेजा था कि अगर मैं ना हूँ तो तवाफ़ न करना, कोई हुक्म था नहीं था? क्यों तवाफ़ छोड़ दिया? इश्क़ रसूल ने छुड़ा दिया। तो दोस्तों समझाना ये चाहता हूँ कि हर रिश्ता खुदा से हो या मुस्तफ़ा से मबनी बर मोहब्बत है। ईमान सारा मोहब्बत का नाम है, इस्लाम सारा मोहब्बत का नाम है। हत्ता कि आका अलैहिस्सलाम ने आगे भी जिस जिस से रिश्ता बनाया उसको भी मोहब्बत पे कायम किया। अपनी अहले बैत अतहार का नाम लिया, अहले बैत का नाम लिया, उनसे मोहब्बत करो। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रिवायत करते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जामे तिरमिज़ी, फरमाया अहिब्बुनी बिहुब्बिल्लाह व अहिब्बु अहले बैती लिहुब्बी। मज़मूनी मोहब्बत है हर जगह। फरमाया मुझसे मोहब्बत करो अल्लाह की मोहब्बत की खातिर, और मेरी अहले बैत से मोहब्बत करो मेरी मोहब्बत की खातिर। उधर भी मोहब्बत है इधर भी मोहब्बत है, ऊपर जाओ तब भी सीढ़ी मोहब्बत है, नीचे उतरे ताल्लुक तब भी सीढ़ी मोहब्बत है, अहले बैत से ताल्लुक हो तब भी मोहब्बत है, सहाबा कराम से ताल्लुक हो तब भी बुनियाद मोहब्बत है। सहाबा कराम के लिए फरमाया अब्दुल्ला बिन मुगफ़ल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं, ये भी जामे तिरमिज़ी में, हुज़ूर ने फरमाया फ़मन अहब्बहुम अल्लाह अल्लाह फ़ी असहाबी। फरमाया मेरे सहाबा कराम के बारे में अल्लाह से डरना, गुस्ताखी न करना, ज़ुबान दराज न करना। फ़मन अहब्बहुम फ़बिहुब्बी अहब्बहुम वमन अबग़दहुम फ़बिबुग़्ज़ी अबग़दहुम। जिसने मेरे सहाबा से मोहब्बत की मेरी मोहब्बत की लाज रखी, मेरी मोहब्बत की खातिर की, जिसने उनसे बुग्ज़ रखा उसने मुझसे बुग्ज़ रखा। हाज़रीन मोहतरम, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो पूरा निज़ाम दीन और ईमान का हमें समझाया है, पूरा दीन और ईमान का निज़ाम, उसकी बुनियाद हर सिमत मोहब्बत है, हर सिमत मोहब्बत उसकी बुनियाद है। और ये सहाबा ताबेईन अतबा ताबेईन औलिया सालेईन में मोहब्बत ही चलती रही, हत्ता के मोहब्बत की बुनियाद पर हुजूर की हदीस से लोग मोहब्बत करते, हुजूर की सुन्नत से मोहब्बत करते, हुजूर के शहर से मोहब्बत करते। आका अलैहिस्सलाम आखिरी हिस्सा मेरी बात का बड़ी तवज्जो से सुने और सबसे अहम तर है, आखिरी हिस्सा सबसे खुलासा है, नुखबा है, और वो ये मक्का और मदीना में एक फ़र्क है। मक्का और मदीना में बोलिए फ़र्क है। मक्का मरकज़ इबादत, एक ख़ास फ़र्क समझा रहा हूँ, मक्का मरकज़ इबादत, मदीना मरकज़ मोहब्बत। अब फ़र्क देखिए, आपको तीन नुक्ते समझाऊंगा गुफ्तगू ख़त्म करने से पहले, और ये क्लाइमैक्स है पूरी गुफ्तगू का। आका अलैहिस्सलाम जब मक्का से चले मदीना आ गए, और जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये, अहमियत देखिए किसको दे रहे हैं। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रिवायत करती हैं सही बुखारी मुस्लिम की मुत्तफ़क़ अलैह हदीस, जब मदीना पहुँच गए आका अलैहिस्सलाम, मक्का छूट गया, तो दुआ की, अर्ज़ किया अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैना अल-मदीना। मज़मून मोहब्बत है ना, अब मोहब्बत मदीना, फरमाया हब्बिब इलैना अल-मदीना का हुब्बेना मक्का ता औ अशद्द। दुआ की, अर्ज़ किया बारी ताला हमें
मदीना की उतनी मोहब्बत अता कर जितनी मोहब्बत मक्का और काबा से है, बल्कि मक्का से मोहब्बत मदीना के साथ बढ़ा दे। फरमाया मदीना की मोहब्बत मक्का की मोहब्बत से बढ़ जाए। अब बात सुनने वाली है, हज वहां होता है, नमाजों का रुख उधर होता है, खुदा का घर वहां है, तो मदीना से मोहब्बत मक्का से ज्यादा क्यों? मुत्तफक अलैह हदीस, इसलिए कि खुदा का घर वहां है पर मुस्तफा का दर यहां है। चूंकि मुस्तफा का दर इधर है, आका ने दुआ की कि बारी ताला मक्का के मुकाबले में मदीना की मोहब्बत हमारी ज्यादा कर दे। उसके बाद आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बारी ताला तेरे बंदे और नबी और रसूल इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मक्का के लिए बरकत की दुआ की थी, उन्होंने मक्का की बरकत की दुआ की। बड़ी तवज्जो से समझें, मैं अपने मदीना के लिए बरकत की दुआ करता हूँ। बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं हदीस, हजरत अनस इब्ने मालिक रिवायत करते हैं, अबू सईद खुदरी रिवायत करते हैं, कई सहाबा कराम, अनस इब्ने मालिक की रिवायत, बुखारी मुस्लिम मुसनद अहमद बिन हम्बल मुसनद इब्ने अबी खैसमा अबू याला अबू वाना, कुल कुतुब हदीस में सहीहैन के साथ मुत्तफक अलैह हदीस। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा अजअल बिलमदीना दिफ़ै मा बिमक्का मिनल बरका, ए अल्लाह मेरे मदीना को तूने मक्का को भी बरकत दी, मेरे मदीना को भी दी। दुआ की मौरी ताला मेरे मदीना की बरकत मक्का की बरकत से दो गुना ज्यादा कर दे। अब ये मैं तो नहीं फैसला सुना रहा, बुखारी मुस्लिम की हदीस आका अर्ज कर रहे हैं, बारी ताला मेरे मदीना में बरकत मक्का की बरकत से दो गुना ज्यादा कर दे। ये मोहब्बत का रास्ता दिखा रहे हैं सहाबा को। फिर अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, इसी तरह सही मुस्लिम से सित्ता बुखारी तिरमजी, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बारी ताला इन्नी अदऊका लिलमदीना बिमिस्ल मा दआका बिही लिमक्का व मिस्लहू माहू औ मिस्लही माहू। अर्ज किया, बारी ताला तेरे रसूल इब्राहिम ने मक्का के लिए बरकत की दुआ की, मैं मदीना के लिए बरकत की दुआ करता हूं, जितनी बरकत तूने मक्का को दी उतनी ही बरकत मदीना को दे, व मिस्लहू माहू और उससे दो गुना और बरकत मदीना में इजाफा कर दे, मदीना की बरकत बढ़ा दे। फिर मेरे आका ने दुआ की, अबू हुरैरा रवायत करते हैं रजी अल्लाह ताला अन्हु, अल्लाहुम्मा बारिक लना फी साइना व मुद्दना व कलीलना व कसीरना वजअल माल बरकते बरकतैन वजअल माल बरकते बरकतैन। अब तक हदीसें थी कि मदीना की बरकत मक्का की बरकत के मुकाबले में कितने गुना? दो। अब आगे चलिए, अब यहां फरमाया तीन गुना कर दे, तीन गुना कर दे। फरमाया बारी ताला वजअल माल बरका, सबसे पहले तो जो बरकत मक्का को दी उसके बराबर बरकत मदीना को दे दे, और फिर वजअल माल बरकते बरकतैन, एक बरकत के साथ फिर दो गुना बरकतें और इजाफा कर दे, एक बरकत के साथ दो गुना बरकतें और अता कर दे, तो मेरे मदीना की बरकत तीन गुना कर दे, मदीना की बरकत तीन गुना कर दे। और फिर तीसरा नुक्ता, आका अलैहिस्सलाम ने मदीना को मरकज मोहब्बत बनाया, और मेरी पूरी गुफ्तगू का खुलासा यह था कि ईमान मोहब्बत में है और मोहब्बत ईमान में है। मोहब्बत सलामत है तो ईमान की हिफाजत है, अगर मोहब्बत सलामत नहीं ताजदार कायनात से तो ईमान किसी का कुछ नहीं बचता। अब आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सुनो बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस, अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रावी, हुजूर ने फरमाया, इन्नल ईमाना लयारिजु इलल मदीनते कमा तारिजुल हय्यतु इला जुहरहा। फरमाया क़यामत से पहले सारी दुनिया से ईमान सिमट जाएगा, दुनिया में कुफ्र फैल जाएगा, ईमान सिमटना शुरू हो जाएगा, और सिमट सिमट कर सारा ईमान फरमाया इस तरह मदीना में जमा हो जाएगा,
जैसे सांप अपनी हिफाजत के लिए अपने बिल में जमा हो जाता है, जैसे सांप अपने बिल में आके हिफाजत पकड़ता है, इस तरह कुल जहान का ईमान सिमट कर मेरे मदीना में आ जाएगा, इसकी हिफाजत मदीना में होगी। सवाल ये मक्का में क्यों नहीं जाएगा, ईमान मक्का में क्यों नहीं जाएगा, ईमान की हिफाजत मक्का में क्यों नहीं होगी, वहां काबा है। मगर खुदा की कसम कुल ज़खीरा हदीस को खंगाल डाला है, एक मुकाम पर भी हुजूर ने नहीं फरमाया कि ईमान मक्का में जाके हिफाजत पकड़ेगा, एक जगह नहीं फरमाया, फरमाया सारे जान से सिमट सिमटा कर मदीना मेरे मदीना में ईमान आके महफूज हो जाएगा। आका ने फरमाया यूशिक वन यंतवन इस्लाम फी कुल बलद इलल मदीना, और फिर अगली बात आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक मुकाम पर इन्नल इस्लाम बदा गरीबन सयऊदु गरीबन कमा बदा वहुवा यअरिज़ु इला बैनल मस्जिदैन वहुवा यअरिज़ु बैनल मस्जिदैन कमा तअरिज़ु अल हय्यतु इला जुहरिहा। मशरिक से मगरिब तक पूरी दुनिया से ईमान सिमट कर मक्का और मदीना के दरमियान आकर रुक जाएगा, सारी दुनिया का ईमान सिमट कर। लोग कहते हैं, कई लोग कहते हैं कि आप मदीने मदीने की बात करते हैं, आओ आज फैसला बता दूं, ईमान मक्का का नाम लेने वालों का बचता है या मदीना का नाम लेने वालों का बचता है। ये मदीना मदीना क्यों कहते हैं, ये मदीने का तذکرہ हम वक्त नाथ खान क्यों करते हैं, याशिक लोग मदीना की गली कूचे की बातें क्यों करते हैं। ईमान की हिफाजत के लिए हुजूर ने ईमान को मक्का नहीं भेजा, खुदा ने ईमान को मदीना भेजा है। ए ईमान, अगर कयामत से पहले तुझे अपनी हिफाजत चाहिए, हमारी हिफाजत तो दूर की बात है। ए ईमान, तेरी अपनी हिफाजत अगर दरकार है तो तेरी हिफाजत मक्का में नहीं मदीना में होगी। तो आका ने फरमाया कि सारे जहान से ईमान सिमटेगा और सिमट कर सबसे पहले हिजाज में आ जाएगा। इन दीन लयअरिज़ु इलल हिजाज कमा तअरिज़ु अल हय्यतु इला जुहरिहा, सारी दुनिया के मुल्कों से ईमान सिमटता जाएगा, कुफ्र फैलता जाएगा, ईमान सिमटता जाएगा और सिमट कर हिजाज में आ जाएगा। हिजाज सूबा है, मक्का मदीना का सूबा, हिजाज में आ जाएगा, वहां रुक जाएगा। अब हिजाज में आकर ईमान पूछेगा, बारी ताला अब अपनी हिफाजत के लिए कहां जाऊं, ईमान पूछेगा, हिजाज में आ गया, सूबा हिजाज में आ गया, बारी ताला अब कहां जाऊं, हुक्म होगा ए ईमान अब मक्का मदीना के दरमियान चला जा। हदीस में है इन्नल ईमान अलैयारिजो बैनल मस्जिदैन, मक्का और मदीना दो हरमैन के दरमियान ईमान आके रुक जाएगा, ना इधर ना इधर, इधर मक्का इधर मदीना, दरमियान में ईमान रुक जाएगा। अब ईमान पूछेगा बारी ताला अब कहां जाऊं, हिफाजत के लिए कुफर फैलता जा रहा है। फिर फरमाया इन्नल ईमान लयअरिज़ु इलल मदीनाति कमा तअरिज़ुल हय्यतु इला जुहरिहा, हुक्म होगा ईमान अगर अपनी हिफाजत करनी है तो गुम्बद खजरा में चले जाओ, गुम्बद खजरा के शहर में जाओ, मेरे मुस्तफा के मदीना में ईमान वहां होगा। तो हदीस पाक है कि तीसरे मरहले में ईमान समझ कर फिर मदीना पाक आएगा, मदीना पाक आएगा। अब एक राज खोल दूं आज गुफ्तगू खत्म करने से पहले, यहां तक तो आका ने फरमाया, राज नहीं बताया, वो मदीना में गुंबद खजरा में ईमान को क्यों बुला लेंगे, मेरी बात समझे, मक्का भी बुला सकते थे, यहां क्यों बुला लेंगे ईमान की हिफाजत के लिए। सुन लो मेरी बात, याद रखना, इसलिए कि सारी कायनात और पूरी जमीन पर फना आएगी कयामत पर, गुंबद खजरा पे फना नहीं आएगी। ऐसे जोश में आकर मुझ पे फतवे ना लगा देना, इल्म से अकल से काम लेना, जो बात कहता हूं मैं दलील के बगैर नहीं कहता, मुझसे पूछ लेना कि इतनी बड़ी बात क्यों की। हर शे पर फना आ जाएगी, गुम्बद खजरा पे फना नहीं आएगी कयामत के दिन। हर शे पर कयामत बपा होगी, एक गुम्बद खजरा पे कयामत नहीं होगी। अब आप कहेंगे क्यों,
ये क्या बात कह दी, एक सेकंड में समझ आ जाएगी, ऐसे समझा देता हूँ। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सही बुखारी और सही मुस्लिम मुत्तफक अलैह, मैं मुत्तफक अलैह से निकला ही नहीं बाहर, मैं बुखारी मुस्लिम से बाहर निकला ही नहीं। आका ने फरमाया, मा बैन बैती व मिंबरी रौदतुम मिन रियादिल जन्ना, फरमाया मा बैन कब्री, दो हदीसें हैं, व मिंबरी रौदतुम मिन रियादिल जन्ना, मेरा हुजरा, मेरी आयशा का हुजरा, जहां मेरा मजार अकदस और गुंबद खजरा है, उस दीवार से लेकर मेरे मिंबर तक ये सारा खित्ता इस दुनिया का नहीं, ये जन्नत का बाग है। रौदतुम मिन रियादिल जन्ना, इसलिए इसको रियाजुल जन्ना कहते हैं। ये इस जमीन का हिस्सा ही नहीं है, ये जन्नत का हिस्सा है। हुजूर के हुजरा और गुंबद खजरा की दीवार से लेकर मिंबर नबवी तक ये सारा खित्ता जन्नत के बागात में से एक बाग है। लोगों, कयामत जमीन पर आएगी, जन्नत पर नहीं आएगी, इसलिए कि जब कयामत खत्म होगी तो तभी तो आप जन्नत में जाएंगे, अगर जन्नत फना हो गई होती तो जाते कहां, अगर जन्नत फना हो जाती तो फिर जाते कहां। हां, जो हुजूर की मोहब्बत से मारूम हो गए उनकी जन्नत फना हो गई, जन्नत पे फना नहीं आएगी। जन्नत के दरवाजे खुलेंगे आशिकों के लिए, गुलामों के लिए, मोमिनों मुसलमानों के लिए। तो आका ने फरमाया, मेरे घर से लेकर मेरे मिंबर तक ये सारा खित्ता जन्नत का बाग है। तो जब कयामत आएगी तो फना आएगी, और हर शय पे फना आएगी, जन्नत पे नहीं आएगी। सो कयामत के वक्त जमीन फना कर दी जाएगी, ये खित्ता गुंबद खजरा से मिंबर मुस्तफा तक ये उठाकर वापस जन्नत में रख दिया जाएगा। चूंकि ये खित्ता जन्नत में रख दिया जाएगा, फना ना होगी, इसलिए अल्लाह ने कहा, ए ईमान, अगर तू अपनी हिफाजत चाहता है तो गुंबद खजरा में चल, कि हर शय फना होने वाली है, गुंबद खजरा फना नहीं होने वाला। सो लोगों, जिस सरजमीन पर हुजूर आ गए, लेट गए, उसको फना नहीं, तो जिसके दिल में हुजूर रह लें उसको फना कहाँ होगी। अपने दिलों को हुजूर का मस्कन बना लो, अपने दिलों को हुजूर की मोहब्बत का मरकज बना लो। जिस ज़ौक व शौक से आज एक समंदर ठाठे मारता हुआ समंदर न्यू जर्सी न्यूयॉर्क की सरजमीन पर मैं देख रहा हूँ, मेरी दुआ है खुदा इनकी मोहब्बत को सलामत रखना, मेरे मौला इनकी मोहब्बत को सलामत रखना, इनकी मोहब्बत में वफा डाल दे, इनकी मोहब्बत में अपनी इताअत और इत्तेबा डाल दे, इनकी मोहब्बत में अपनी मुआफ़क़त डाल दे, इन्हें वो मोहब्बत दे जो बिलाल को अता की थी। जब हज़रत बिलाल की मौत आई, वफात का वक्त आया, वफात का, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो हंसने लगे। वफात से पहले उनकी जौजा और बच्चों ने कहा, वाह जना, हाय बलाल, आपकी वफात होने लगी, हाय बलाल, आपकी वफात होने लगी। मुस्करा के कहने लगे, हाय न कहो, मुबारकबाद दो कि बिलाल मुबारक हो तुम मरने लगे। पूछा, मुबारक किस बात की? उसने कहा, तुम रोते हो किसी और ख्याल से, मैं कब का बिछड़ा हुआ हूं मुस्तफा से, आज मरूंगा, शाम को मुलाकात हो जाएगी, मरूंगा, मुलाकात हो जाएगी। तुम्हें मरने पर रोना आ रहा है, मुझे हुजूर से मिलने पर हंसी आ रही है, खुश हो रहा हूं। तो आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत को जिंदा करो, मोहब्बत के कल्चर को जिंदा करो, और मोहब्बत को इत्तेबा के साथ ज्वाइन करो, इताअत के साथ ज्वाइन करो। हर शख्स अहद करे कि आज के बाद नमाज पंजगाना ना छूटे, हुजूर की मुआफ़क़त है, हाथ वादा करें, ये सबक लेकर जाए मुझसे, पंजगाना नमाज तर्क ना हो, नहीं, हाथ खड़ा कर दें, मुझे खुश करके भेजें, खुश करके भेजें, तुम्हारी जमीनें सजदे में झुके, नमाज की पाबंदी हो, रोजे की पाबंदी हो, हलाल और हराम की पाबंदी हो, और वुजू के साथ रहो, और हुजूर की मोहब्बत में रहो, और अल्लाह की इबादत में रहो, और गीबत न करो, गाली गलोच न दो, जिस जुबान से खुदा और मुस्तफा का नाम लेते हो उस जुबान से गाली न दो, उस जुबान से गीबत न करो, अपनी जिंदगियों को पाकीजा कर लो, मोहब्बत मुआफ़क़त इताअत और इत्तेबा के साथ रोशन कर लो, ताकि
ایمان تمہاری نسلوں کو منتقل ہوں اور تمہارے اعمال بھی بدل جائیں اور تمہارے احوال بھی بدل جائیں. اللہ رب العزت آپ کو کامیابی اور کامرانی سے نوازے. وما علینا الا البلاغ.